من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين وركع السجود صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم على رسوله الكريم اللهم فقهنا في الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساتھیو ہم اپنے دورے قرآن کا آغاز کریں گے اور ہم آیت نمبر 124 سے آج ہمارے دورے قرآن کا آغاز ہوگا. ساتھیوں جیسے کہ میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا تھا کہ اس سورت کا ایک نام سورہ امتین بھی کہہ سکتے ہیں نا اس کو, کہ اس میں دو امتوں کا ذکر ہے. اور اس سورت میں ایک موجودہ امت کا ذکر ہے اور ایک سابقہ امت کا. سابقہ امت مسلمہ سے امامت کی ذمہ داری لے کر انہیں اس سے معزول کر کے ایک نئی امت کو وہ ذمہ داری دی جا رہی ہے. اور اب پچھلے جتنے ہم نے رکوعات پڑھے اس میں اس امت کی اخلاقی نظریاتی عقیدے کی خرابیوں اور برائیوں کا ذکر کیا گیا, ایک چارج شیٹ ان پہ عائد کی گئی, اور پھر اس کے بعد ان کو اس منصب سے معزول کر کے ایک نئی امت کو وہ منصب دے دیا گیا. اچھا بیچ میں دونوں صورتوں دونوں امتوں کے بیچ میں اس منتقلی کے بیچ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, اور اس وقت بنی اسرائیل سے مخاطب ہو کر ان کے اور بنی اسماعیل, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ بنی اسماعیل میں سے تھے, اور بنی اسماعیل میں نبوت کا سلسلہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد سے جو منقطع ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت پہ دوبارہ شروع ہوا نا, تو انہیں بتایا جا رہا ہے کہ آپ کے بیچ ایک قدر مشترک ہے اور وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات ہے, اور یہ پچھلی نسل کے لیے بھی مقدس تھی اور قابل تقلید تھی, اور نئی امت کے لیے بھی مقدس اور قابل تقلید ہے. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو خانہ کعبہ کی تعبیر کی تھی اس کو اصل میں اہل توحید کا مرکز ہونا چاہیے. تو آج اگلے جو کچھ رکوع ہیں, دو رکوع, اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. اچھا ساتھیوں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات, ان کا کردار اور ان کی شخصیت ایسی ہے کہ اس پہ ہمیں رک کے غور کرنا چاہیے, لیکن وہ ابھی ہم یہاں نہیں کریں گے. سورہ الانعام میں دوبارہ ہی جب تذکرہ آئے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تو وہاں ہم ذرا ڈیٹیل سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت کو دیکھیں گے. اچھا جی, میں آغاز کرتی ہوں آج کے ترجمے کا. آیت نمبر ہے 124. یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے چند باتوں میں آزمایا اور وہ ان سب میں پورا اتر گیا. ویسے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آزمائش, ابتلا, امتحان, یہ مترادف ہی چیزیں ہیں, ان کی اتنے امتحان ان کے اللہ تعالی نے لیے. تو اس نے کہا میں تجھے سب لوگوں کا امام بنانے والا ہوں. ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا, اور کیا میری اولاد سے بھی یہی وعدہ ہے؟ تو اللہ تعالی نے جواب دیا کہ میرا وعدہ ظالموں سے متعلق نہیں ہے, اور یہ کہ ہم نے اس گھر کعبے کو لوگوں کے لیے مرکز اور امن کی جگہ قرار دیا تھا, اور لوگوں کو حکم دیا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام جہاں عبادت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اس مقام کو مستقل جائے نماز بنا لو,
और इब्राहिम और इस्माइल को ताकीद की थी कि मेरे इस घर को तवाफ और एतकाफ और रुकू और सजदा करने वालों के लिए पाक जगह बना लो। अच्छा, जो ये मकाम इब्राहिम की बात हुई तो इसके बारे में ये पुख्ता रवायात है कि जिस तरह हजरे अस्वद जन्नत से आया था, ऐसे ही ये भी एक पत्थर था जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए जन्नत से लाया गया था। खाने काबा की तामीर के दौरान आप अलैहिस्सलाम उस पर खड़े होते थे और जैसे जैसे तामीर ऊपर जा रही होती थी उसके साथ ये पत्थर भी खुद ब खुद ऊंचा होता जाता था। इस पत्थर पर आप अलैहिस्सलाम के कदमों का निशान है, हजरत इब्राहिम के कदमों का निशान है और यही पत्थर मकाम इब्राहिम है जो अब भी महफूज है। और बैतुल्ला का तवाफ मुकम्मल करके इसके करीब दो रकात नमाज अदा की जाती है। और ये कि इब्राहिम ने दुआ की है, मेरे रब इस शहर को, किस शहर को, मक्का शहर को अमन का शहर बना दे और इसके बाशिंदों में से जो अल्लाह और आखरत को माने उन्हें हर किस्म के फलों का रिस्क दे। अच्छा, आप देखें कैसी शख्सियत थी उनकी कि जब उन्होंने पहले अल्लाह ने उनको कहा मैं आपको इमाम बनाने वाला हूँ तो उन्होंने कहा कि क्या ये वादा मेरी औलाद से भी है, यानी जो जो मेरे बच्चे हैं जो मुझे फॉलो भी करेंगे क्या उनके लिए भी, सबके लिए ये वादा है? तो अल्लाह ताला ने वहां कहा था कि नहीं, मेरा वादा जालिमों से नहीं, हर एक के लिए मेरा ये वादा नहीं है। अब यहाँ वो खुद ही उससे कह रहे हैं अल्लाह के उस पिछले फरमान के मुताबिक कि या अल्लाह उन्हें हर किस्म का फल देना उनको जो तुझे माने और ईमान लाएं। तो अल्लाह ताला ने कहा जो ना मानेगा दुनिया की चंद्र होता जिंदगी का सामान तो मैं उसे भी दूंगा मगर आखिरकार उसे अजाब जहन्नुम की तरफ घसीटूंगा और बदतरीन ठिकाना है। और याद करो इब्राहिम और इस्माइल जब इस घर की दीवारें उठा रहे थे तो दुआ करते जाते थे, ए हमारे रब हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले, तू सबकी सुनने और सब कुछ जानने वाला है, ए रब हम दोनों को अपना मुस्लिम और मुती फरमान बना, हमारी नस्ल से एक ऐसी कौम उठा जो तेरी मुस्लिम हो, हमें अपनी इबादत के तरीके बता और हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा, तू बड़ा माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। यानी इतना बड़ा काम कर रहे थे लेकिन साथ ही साथ अल्लाह से इस्तग़फार भी कर रहे थे और दुआएं भी कर रहे थे और इस यकीन के साथ कि अल्लाह ताला उनकी ये खिदमत कबूल फरमाएगा, ऐसे नहीं कि बगैर किसी दुआ के अपना कोई इवन कोई नेक काम भी करे तो इंसान अल्लाह से उसके कबूल होने की दुआ करे। और ए रब उन लोगों में खुद उन्हीं की कौम से एक रसूल उठा जो उन्हें तेरी आयात सुनाए, उनको किताब और हिकमत की तालीम दे, उनकी जिंदगियां संवारे, तू बड़ा मुख्तदर और रहीम है। अब कौन है जो इब्राहिम के तरीके से नफरत करे, जिसने खुद अपने आप को हमाकत और जहालत में मुब्तला कर लिया, उसके सिवा कौन ये हरकत कर सकता है? और इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो वो शख्स हैं जिसको हमने दुनिया में अपने कामों के लिए चुन लिया था। कितना बड़ा एजाज है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शख्सियत के लिए कि अल्लाह ताला ने उनको कहा कि अल्लाह ताला ने उनको चुन लिया था और आखरत में उनका शुमार सवालहीन में होगा। उसका हाल ये था कि जब उसके रब ने उससे कहा मुस्लिम हो जा तो उसने फौरन कहा मैं मालिक कायनात का मुस्लिम हो गया। इसी तरीके पर चलने की हिदायत उसने अपनी औलाद को की थी और इसी की वसीयत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी औलाद को कर गया था। उसने कहा था मेरे बच्चों अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है, लिहाजा मरते दम तक मुस्लिम ही रहना। फिर क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जब याकूब इस दुनिया से रुखसत हो रहा था? उसने मरते वक्त अपने बेटों से पूछा बच्चों मेरे बाद तुम किसकी बंदगी करोगे? उन सब ने जवाब दिया हम उसी एक खुदा की बंदगी करेंगे जिसे आपने और आपके बुजुर्गों इब्राहिम इस्माइल और इसहाक ने खुदा माना और हम उसी के मुस्लिम हैं। वो कुछ लोग थे जो गुजर गए, जो कुछ उन्होंने कमाया वो उनके लिए है और जो कुछ तुम कमाओगे वो तुम्हारे लिए है। तुमसे ये ना पूछा जाएगा कि वो क्या करते थे। यहूदी कहते हैं यहूदी हो तो राय रास्त पाओगे, ईसाई कहते हैं ईसाई हो तो हिदायत मिलेगी। उनसे कहो नहीं बल्कि सबको छोड़कर इब्राहिम का तरीका, और इब्राहिम मुशरिकों में से ना था। मुसलमानों कहो कि हम ईमान लाए अल्लाह पर और इस हिदायत पर जो हमारी तरफ नाजिल हुई है और जो इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब और औलाद याकूब की तरफ नाजिल हुई थी।
और जो मूसा और ईसा और दूसरे तमाम पैगंबरों को उनके रब की तरफ से दी गई थी। हम उनके दरमियान कोई तफरीक नहीं करते और हम अल्लाह के मुस्लिम हैं। फिर अगर वो उसी तरह ईमान लाएं जिस तरह तुम लाए हो तो हिदायत पर हैं, और अगर उससे मुंह फेरे तो खुली बात है कि वह हठधर्मी में पड़ गए। यानी ईमान के जितने तकाजे हैं उसको पूरा करते हुए सर तस्लीम खर्च करते हैं। जो कोई जहां किसी किस्म की भी कुर्बानी मांगी जाती है, किसी किस्म का भी कोई सवाल किया जाता है और वो उसको पूरा करते हैं और उस हिदायत पे अमल करते हैं, तब वो हिदायत पर हैं। लिहाजा इत्मीनान रखो कि उनके मुकाबले में अल्लाह तुम्हारी हिमायत के लिए काफी है, वो सब कुछ सुनता है और जानता है। कहो अल्लाह का रंग इख्तियार करो, उसके रंग से अच्छा और किसका रंग होगा। हम उसी की बंदगी करने वाले हैं। सिबगतुल्लाह, अल्लाह का रंग इख्तियार करो। साथियों, रंग तो बहुत से होते हैं। हम देखें, हमें चीजों में भी, अपने लिबास में, घर में हमारी जो चीजें हम ला रहे होते हैं, हम रंगों के बारे में कितने कॉन्शियस होते हैं। हमारा एक मिजाज होता है, हम उसके मुताबिक ही लिबास भी पहनते हैं। किसी को सूफियाना रंग पसंद होते हैं तो उसका एक टेस्ट डिवेलप हो जाता है, वो उसी हिसाब के कपड़े और चीजें लेता है। कोई शोख रंग पसंद करता है तो फिर उसको शोख रंग ही पसंद आते हैं। अल्लाह ताला में कह रहे हैं कि ये रंग होते हैं, ये शख्सियत के ऊपर, यानी वो चढ़ जाते हैं। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है आपके पास कोई दुपट्टा होता है और आप वो सूट उसका आपने बहुत इस्तेमाल किया होता है, दुपट्टा नहीं इस्तेमाल हुआ होता, तो आप कहते हैं चलो इसी दुपट्टे को मैं किसी और सूट, नए सूट के साथ रंगवा लेता हूँ ना। तो बाज औकात कुछ रंग ऐसे होते हैं, जब आप रंगसाज के पास लेके जाएं तो वो कहते हैं कि नहीं, ये बहुत तेज रंग है, रंग काट के भी इस पे ये रंग नहीं चढ़ेगा। और कभी कभी कोई हल्का रंग होता है तो बड़े आराम से ले लेते हैं कि वो फिर कोई भी रंग उस पे चढ़ जाता है। तो साथियों, हमारी शख्सियत पे अल्लाह के रंग कैसे, हमें जरूर सोचना चाहिए। हम कितने अल्लाह के रंग में रंगे हुए, ये हमें जरूर सोचना चाहिए। अल्लाह का रंग वो रंग है जो अगर हम इख्तियार कर लें तो हम बहुत मुख्तलिफ हमारी शख्सियत हो। अल्लाह ताला ने इंसान को, इंसान के अंदर वो तकरीबन वो तमाम सिफात हैं जो अल्लाह ताला के अंदर भी हैं। बस फर्क सिर्फ ये है कि अल्लाह की लामहदूद है। अल्लाह भी सुनता है, हम भी सुनते हैं। अल्लाह भी देखता है, हम भी देखते हैं। अल्लाह भी बसीर है, हमारे पास भी बसारत होती है। अल्लाह भी समी है, हमारे पास भी समात है। फर्क किसका है कि वो उसकी हद क्या है। अल्लाह की लामहदूद होती हैं जो भी सिफात हैं, हमारी महदूद अंदाज में अल्लाह ताला ने हमें चीजें सिफात दी हैं। लेकिन अल्लाह ताला का रंग जो है, उसकी रहम, शफकत, मगफिरत, ढाप देना, छुपा देना, दूसरों के ऐप से सरफे नजर करना, कुदरत होते हुए भी इंतकाम न लेना। अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में तो हर बात पे नहीं पकड़ रहा होता ना, कि कहाँ कहाँ वो हमारे कौन कौन से ऐप ढक ढक देता है। किस तरह जब हम इस यकीन के साथ उसके पास जाते हैं कि वो हमारे इस गुनाह को माफ कर देगा तो वो माफ कर देता है, हमें यकीन होता है। हम उसके आगे झुकते हैं तो झुकते नहीं, असल में बुलंद हो जाते हैं। तो साथियों, अल्लाह का रंग सबसे खूबसूरत रंग है, और हमें कोशिश करनी चाहिए कि दुनिया के रंग हमारे इतने इतने पक्के ना हम पे पड़े चढ़े हुए हों, इतने तेज रंग ना चढ़े हों कि फिर हम जब अल्लाह का रंग चढ़ाने की कोशिश करें तो वो उतरे ही ना। दुनिया का हल्का रंग हो ताकि अल्लाह का रंग गहरा भी चढ़े हम पे और आसानी से भी चढ़े। और हम उसी की बंदगी करने वाले लोग हैं। ऐ नबी, इनसे कहो क्या तुम अल्लाह के बारे में हमसे झगड़ते हो, हालांकि वही हमारा रब भी और तुम्हारा रब भी। हमारे अमाल हमारे लिए हैं, तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए। हम अल्लाह ही के लिए अपनी बंदगी को खालिस कर चुके हैं, या फिर तुम्हारा ये कहना यह है कि इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और औलाद याकूब सबके सब यहूदी थे या नसरानी थे। कहो तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाह, उस शख्स से बड़ा जालिम और कौन होगा जिसके जिम्मे अल्लाह की तरफ से एक गवाही हो और वो उसे छुपाए। तुम्हारी हरकत से अल्लाह गाफिल तो नहीं है। वो कुछ लोग थे जो गुजर चुके, उनकी कमाई उनके लिए है और तुम्हारी कमाई तुम्हारे लिए। तुमसे उनके अमाल के मुताबिक मुतालिक सवाल नहीं होगा। अच्छा साथियों, अब वो जगह आ रही है जहां एक उम्मत
को उसके ओहदे से माजूल करके नई उम्मत को इमामत के मनसब पर फाइज किया जा रहा है, ये ओहदा उसे दिया जा रहा है, ये जिम्मेदारी उसे दी जा रही है। ये कोई मनसब, कोई बहुत बड़ा बादशाहों की तरह कोई टाइटल नहीं मिल रहा, बल्कि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी जो एक उम्मत के हरकत और उनके जो अफाल थे, उनके अकायद की गड़बड़ें थी, उसको देख के अल्लाह ताला ने दूसरी उम्मत को ये एजाज बख्शा। और वो एक सिंबॉलिक उसका एक तरीका था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ लेके गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले जो थे वो मक्के की तरफ, जो जितनी भी नमाजें मक्के में अदा की, जाहिर वो काबे की तरफ रुक करके अदा करते थे, लेकिन वो एक ऐसा रुख होता था कि उससे आगे डायरेक्शन में बैतुल मकदस भी आ जाता था। अब साथियों दो रकू ऐसे हैं जो तहवील किबला का मजमून उसमें आ रहा है, ये दो रकुओं पर फैला हुआ है। और किसी के जहन में सवाल आ सकता है कि ये कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं है कि एक तरफ नमाज पढ़ रहे थे, अब अल्लाह ताला ने कहा दूसरी तरफ नमाज पढ़ो, लेकिन ये उस वक्त के जो हालात थे उसमें बहुत बड़ी बात थी। और वैसे भी आम लोगों का ये होता है कि वो ज़हनियत ऐसी होती है कि वो जाहिर पे बहुत फोकस्ड होते हैं, बहुत उनका ज़हन होता है, और जो अमाल की असल रूह होती है वो उनकी तवज्जो का मरकज नहीं होती। उनके यहाँ असल अहमियत दीन के मज़ाहिर और मरासिम में अबूदियत जो होता है उनको हासिल होती है, और असल जो रूह दीन है, जो मकासिद दीन है, उनकी तरफ उनकी तवज्जो नहीं होती। नतीजतन जरा सा कोई फर्क आए ना कि आप ऐसे बैठे थे तो ऐसे खड़े होके काम करने लगे, और किसी एक तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे, अब रुख तब्दील हो गया, तो ये उनके लिए बहुत बड़ी बात थी। और मक्का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो साथी जो मक्का मुकरमा में ईमान लाए थे, जो अब यहाँ महाजिर हैं मदीने में, उनको खाने काबा से बड़ी अकीदत थी। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से हिजरत फरमा रहे थे तो रोते हुए वहां से निकले थे, और आपने फरमाया था कि ऐ काबा मुझे तुझसे बड़ी मोहब्बत है, लेकिन तेरे यहाँ के रहने वाले मुझे यहाँ रहने नहीं दे रहे। अच्छा, जब आप मदीना तशरीफ लाए तो आपने बैतुल मक्दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी। अच्छा, इसमें कुरान करीम में कहीं मनकूल नहीं है कि अल्लाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मक़दस की तरफ रुख करने का हुक्म दिया था। यहाँ तो तहवील काबा का, तब्दीली काबा का जिक्र है, लेकिन पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बैतुल मक़दस में पढ़ रहे थे उसका कोई हुक्म कुरान में नहीं है। ये हो सकता है ये वही खफी के जरिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया हो। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था साथियों, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे उनके लिए बहुत बड़ा इम्तिहान था, और उसमें अक्सरियत वो थी जो सुरखरू हुई, जिन्होंने फौरन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़वा रहे थे, मस्जिद क़िबलतैन कहते हैं उसके उसको, और वहां पे वो एक साइड से बिल्कुल, यानी एक तरफ जिस तरफ रुख था उस तरफ कमर हो गई और दूसरी तरफ रुख करके उन्होंने नमाज कंप्लीट करवाई। नमाज के दौरान ये हुक्म, ये आयत नाजिल हुई थी। अच्छा, अब जो वो मुसलमान जो मदीने में जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था, और खास तौर पे उन वो लोग जो यहूदियत तर्क करके ईमान लाए थे, उनके लिए बहुत बड़ा इम्तिहान था, क्योंकि उनका ख्याल तो ये होगा कि असल किबला तो ये है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 16 माह बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी। और अब जब एकदम नमाज के दौरान तब्दील हुई तो बाद में उन्होंने आपस में भी सवाल किया होगा, मुसलमानों ने भी सोचा होगा कि भाई जो हमने वो नमाजें जो बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके पढ़ी उनका क्या होगा, या हमारे जो रिश्तेदार इस दौरान उनका इंतकाल हो गया जो मदनी दौर में मुसलमान हुए, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वहां आने के बाद और इस तहवील काबा से पहले उनका इंतकाल हो गया, उनकी नमाजों का क्या होगा, उनकी नमाजें जाया हो गई, और उन्हें एहसास था कि नमाज जो है वो ईमान का बहुत अहम रुकन है। और यहूद जो अब तक ये समझ रहे थे कि मुसलमान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्योंकि हमारा किबला इख्तियार किया तो ये हमारे ही पैरोकार है ना, हमें इनकी तरफ से कोई अंदेशा नहीं होना चाहिए, लेकिन जब तहवील किबला का हुक्म आया तो उनके भी कान खड़े हो गए कि ये तो कोई नई मिल्लत है और एक नई उम्मत की तश्कील हो रही है, चुनाचे उनकी तरफ से भी मुखालफत
شدید ہو گئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ ہمارے لیے تو آج ہم ان چیزوں کو دیکھیں تو ہم کہیں ایک طرف نماز پڑھ رہے تھے, اب دوسری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں موجود تھے, امام وہی تھے, انہوں نے ایک طرف کہا, ان پہ ڈائریکٹ اللہ کا کلام نازل ہو رہا تھا, اللہ نے حکم دیا, وہ اللہ کے نبی تھے, انہوں نے جب ہمیں ادھر پڑھوائی تب بھی وہ ہی ذمہ دار تھے اور اللہ ہی کی ہم عبادت کر رہے تھے, اب دوسرا رخ طرف ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو بھی اللہ ہی کے حکم پہ اور اللہ کے رسول کے حکم کی ہم اطاعت کر رہے ہیں, تو اس میں فرق کیا ہے؟ لیکن اس وقت یہ بہت بڑا امتحان تھا. نادان لوگ ضرور کہیں گے انہیں کیا ہوا, پہلے جس قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے تھے اس سے یکا یک پھر گئے. اے نبی ان سے کہو مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں, اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ دکھا دیتا ہے, اسی طرح ہم نے تم مسلمانوں کو ایک امت وسط بنایا ہے تاکہ تم دنیا کے لوگوں پر گواہ رہو اور رسول تم پر گواہ رہیں. ساتھیوں یہاں پہ ہے امت وسطن اور شہداء علی الناس, شہادت علی الناس. یہ بہت بڑا ٹاپک ہے, یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے اور اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں یہ وجہ ہے, مطلب تمہیں جو ایک اعزاز ملا ہے وہ اعزاز سے زیادہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. اور یہ ذمہ داری کیا ہے ساتھیوں, ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ میرے پاس ایک ٹیکسٹ ہے, میں اس کو پڑھوں گی آپ کے سامنے. ساتھیوں شہادت کا مطلب ہے حاضر اور موجود ہونا, مشاہدہ کرنا, جو کچھ دیکھا اسے ٹھیک ٹھیک بیان کرنا اور گواہی دینا. اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی رسول اور انبیاء آئے وہ اپنی قوموں اور امتوں کے درمیان اس کے دین کی جو شہادت دیتے رہے اسے شہادت علی الناس کہا جاتا ہے. شہادت دو طرح کی ہوتی ہے, ایک وہ جو آنکھوں سے مشاہدے کے بعد دی جاتی ہے, دوسری وہ جس کی بنیاد دلائل اور براہین پر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کے رسول یہ دونوں طرح کی شہادت دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کو بعض غیبی حقائق کا اس طرح مشاہدہ کراتے ہیں کہ اس میں انہیں کوئی شک و شبہ لاحق نہیں ہوتا اور وہ اپنے اس یقین کا اظہار اور اعلان کرتے ہیں اور اس کے حق ہونے کی شہادت دیتے ہیں. اور رسولوں کی شہادت کی دوسری قسم یہ ہے کہ وہ دلیل کے ساتھ حق ثابت کرتے ہیں, اللہ کے عطا کردہ علم و بصیرت, دلائل اور براہین اور خیر خواہی کے جذبے اور سیرت و اخلاق کے ذریعے شہادت علی الناس کا فرض اس طرح انجام دیتے ہیں کہ دین حق بالکل واضح ہو جاتا ہے اور مخاطب قوم پر حجت قائم ہو جاتی ہے. یہ شہادت آخرت میں بھی ہوگی ساتھیوں. اللہ تعالیٰ اپنے ایک ایک پیغمبر سے پوچھے گا کیا تم نے حق کی شہادت دی, اس کا جواب اسبات میں ہوگا کہ انہوں نے اللہ کے دین کو اپنی قوم تک ٹھیک ٹھیک پہنچایا اور حجت تمام کر دی. سورہ نساء کی آیت نمبر 41 میں ہے کہ پھر سوچو اس وقت کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے اور ان لوگوں پر تمہیں گواہ کی حیثیت سے کھڑا کر دیں گے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن ابن مسعود کو تلاوت کا حکم دیا. انہوں نے سورہ نساء کی یہ آیت جب تلاوت کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے اور فرمایا بس کرو. یہ آنسو اس احساس کی وجہ سے تھے کہ شہادت حق کتنی عظیم ذمہ داری ہے جو آپ پر ڈالی گئی ہے, اور اس بنیاد پر بھی تھے کہ شہادت کے بعد آپ کی قوم دین حق کو قبول نہ کرے تو اس کا انجام کتنا بھیانک ہوگا. اور ساتھیوں ہم گواہ ہیں, قرآن کی بھی گواہی ہمارے سامنے ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری حیات طیبہ ہمارے سامنے ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ کس کس طرح انہوں نے یہ ذمہ داری پوری کرنے کی کوشش کی, اس میں ہم پتھر بھی کھائے, خون بھی بہا آپ کا, آپ جنگوں میں غزوات میں شریک ہوئے, آپ نے زندگی کی اور کتنی مصوبتیں اور تکالیف برداشت کی, اور سب سے بڑی بات جو دل سوزی تھی, جو روتے تھے, جو ہمارے لیے دعائیں کرتے تھے اپنی امت کے لیے دعائیں, جو خیر خواہی کا بے پناہ جذبہ تھا ان کے دل میں, کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ آیت نازل کی کہ آپ کیوں اپنی جان کھلا رہے ہیں, آپ کا کام تو پیغام پہنچا دینا ہے,
और अपने अखलाक, अपने किरदार, अपनी मेहनतों से उसको दिखा देना है। बाकी हक और हिदायत कौन कबूल करता है, ये उस बंदे के और अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह ने जिसके नसीब में हिदायत लिखी होगी और जिस शख्स की ख्वाहिश होगी उस तक ये चीज पहुंच जाएगी। अल्लाह ताला के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत अल-नास का फरीजा अंजाम दिया और उम्मत मुस्लिमा वजूद में आई। अब ये उसकी जिम्मेदारी करार पाई कि वो इस फर्ज को ता कयामत अंजाम देती रहे। वसत के मायने दरमियान के हैं। वसत ऐसी जगह को कहा जाता है जिसका फासला हर तरफ से एक हो। गोया अल्लाह ताला ने तुम्हें ऐसी उम्मत बनाया है जिसका झुकाव न दाएं जानिब है न बाएं जानिब, बल्कि दो इंतहाओं के दरमियान खड़ी है। इसी से मुफस्सरीन ने वसत का तर्जुमा एतदाल किया है। जहां एतदाल होगा वहां किसी मामले में गुलू या इंतहा पसंदी या कमी या कोताही नहीं होगी। एक मिनट में एक और टेक्स्ट है। ये आयत बता रही है कि अब ये हमारा मनसब फर्ज मनसबी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस दीन की गवाही अपने कॉल ऑफ फेल से दी उसी दीन की गवाही अपने कॉल ऑफ फेल से पूरी नौ इंसानी पर हमें देनी है। अब हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नौ इंसानी के दरमियान एक वास्ता, एक लिंक बन गए हैं। अब तक नबुव्वत का सिलसिला जारी था। एक नबी की तालीम खत्म हो जाती या उसमें तहरीफ हो जाती तो दूसरा नबी आ जाता। इस तरह पे दर पे अंबिया और रसूल चले आते रहे। हर दौर में ये मामला तसलसल के साथ चल रहा था। अब चूंकि अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी को भेज दिया, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबुव्वत खत्म हो रही है, लिहाजा अब आगे लोगों को तबलीग करना, उन तक दीन पहुंचाना, उन पर हुज्जत कायम करना और शहादत अल-नास का फरीजा सरंजाम देना किसकी जिम्मेदारी है? अब ये जिम्मेदारी मुसलमानों की है, हमारी है। साथियों, इस जिम्मेदारी कि जो जिम्मेदारी जो हमें मिली है उसमें क्या क्या काम करना है। इस उम्मत को इल्मी और फिक्री पहलू से उस मकाम पर होना चाहिए कि वो साबित कर सके कि इस्लाम ही हक है और उसकी मुखालफत की कोई बुनियाद नहीं। उम्मत को सीरत और इखलाक के लिहाज से सादिक, रास्तबाज, हक को आदिल और मुनसिफ होना चाहिए, वरना उसकी शहादत का एतबार ना होगा। ये शहादत किसी खास तबके, जमात या मुल्क और कौम ही के दरमियान नहीं, बल्कि पूरी नौ इंसानी के सामने देनी है और हक वाजर करना है। और शहादत अल-नास का फर्ज किसी खास दौर से मुतालिक नहीं है, बल्कि हर दौर में ता कयामत अंजाम देना है। साथियों, ये ऐसी जिम्मेदारी नहीं है कि बस आपको मिली, एक एजाज था, एक टाइटल था जो मिल गया और उससे उसे कहीं गले में लटका दिया, माथे पे चिपका दिया या साथ साथ टाइटल्स लगाते चले गए, बल्कि इसके कुछ फराइज भी हैं और कुछ औसाफ भी होने चाहिए कि जो इस मनसब पे फाइज है उनके क्या औसाफ होने चाहिए। एक तो उनको दीन का फहम होना चाहिए। शहादत अल-नास के लिए जरूरी है कि अल्लाह के दीन, उसकी असासात और उस पर मबनी तालीमात का अच्छी तरह इल्म हो, उनके दलाइल और हिकमतों से गहरी वाकफियत हो, आदमी अच्छी तरह जाने कि किस मामले में इस्लाम की तालीम क्या है और इसका मतलब क्या है, उसका अपना जहन बिल्कुल साफ हो और वो खुद किसी तजब्जुब का शिकार ना हो, असरी तकाजों से आगाही हो, ये हो कि जिस दौर में ये काम अंजाम दिया जा रहा है उस दौर के अफकार और ख्यालात और रुझानात क्या है, आदमी उस दौर के जो लोग हैं उनमें क्या खूबियां हैं, क्या खामियां हैं, ताकि उन्हीं के हिसाब से उनके सामने इस्लाम की बर्तरी साबित हो और कोई कॉम्प्रोमाइज ना करे। ये ना हो कि हम सोचें अब ये बात हम करेंगे, कुरान में तो ये बात है, ये बात करेंगे तो लोग पता नहीं इसको कैसे लेंगे। हालात के जबर, दबाव
जाती या कौमी मफादात के तहत कोई कमी बेशी ना की जाए, यही हिदायत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थी और यही हिदायत उम्मते वस्त को है। और जुर्रत हो उसमें बेखौफ और बेखतर शहादत दी जाए, अलैलान हक को हक और बातिल को बातिल कहा जाए, उसमें खतरात होंगे, आजमाइशें होंगी, इम्तिहान होंगे, ये बिल्कुल इसका इम्कान है और ऐसा होता है, लेकिन उससे डरना नहीं है क्योंकि दुनिया का कोई काम खतरे से खाली नहीं है। तो साथियों, हमें एक कोई आसान काम नहीं है जो हम पर दिया गया है। अगर हम खुद को इस उम्मते वस्त का एक फर्द समझते हैं तो फिर हमें ये सारे काम करने हैं, ये सारी जिम्मेदारी हमारी ही जिम्मेदारी है। और खास तौर पे हम वो खवातीन और हजरात, वो अफराद जो जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने मुल्क से पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, कहीं से भी उठा के यूरोप के ममालिक या अमेरिका या कनाडा, जो भी मगरबी ममालिक में पहुंचाया है, उन पर तो और ज्यादा भारी जिम्मेदारी हो गई है कि इर्द गिर्द वो लोग हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास ये बिल्कुल कॉन्सेप्ट ही नहीं है, चाहे वो नाम के खुद को ईसाई कहते हों, लेकिन उनका अल्लाह से, रसूलों से, आखरत से, इन तमाम टर्म से भी और इन तमाम अफकार से ताल्लुक कट चुका है। तो हमारा काम है कि हम उन पर इन चीजों को वाजे करें और कोशिश करें। दावा हमारी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। पहले जिस तरह दोबारा हम तर्जुमा शुरू करते हैं, पहले जिस तरफ तुम रुख करते थे उसको तो हमने सिर्फ ये देखने के लिए किबला मुकर्रर किया था कि कौन रसूल की पैरवी करता है और कौन उल्टा फिर जाता है। ये मामला था तो बड़ा सख्त, मगर उन लोगों के लिए कुछ भी सख्त ना साबित हुआ जो अल्लाह की हिदायत से फैजी आप थे। अल्लाह तुम्हारे इस ईमान को हरगिज जाया ना करेगा, यकीन जानो कि वो लोगों के हक में निहायत शफीक और रहीम है। ए नबी, ये तुम्हारे मुंह का बार बार आसमान की तरफ उठना हम देख रहे हैं और हम उसी किबले की तरफ तुम्हें फेरे देते हैं जिसे तुम पसंद करते हो। मस्जिद हराम की तरफ रुख फेर दो, अब जहां कहीं तुम हो उसी की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा करो। ये लोग जिन्हें किताब दी गई थी, यानी अहले किताब, खूब जानते हैं कि तहवील काबा का ये हुक्म उनके रब ही की तरफ से है, क्योंकि पहले भी उनके रब ही ने उनको हुक्म दिया था, तो बैतुल मकदस की तरफ रुख करके अपनी इबादत करते थे, तरफ से है और बरहक है। मगर इसके बावजूद जो कुछ ये कर रहे हैं अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। तुम इन अहले किताब के पास खौफ कोई निशानी ले आओ, मुमकिन नहीं है तुम्हारे कबीले की पैरवी करने लगे और ना तुम्हारे लिए मुमकिन है कि इनके किबले की पैरवी करो, और इनमें से कोई ग्रोह भी दूसरे के किबले की पैरवी करने के लिए तैयार नहीं। अगर तुमने इस इल्म के बाद जो तुम्हारे पास आ चुका है इनकी ख्वाहिशात की पैरवी की तो यकीनन तुम्हारा शुमार जालिमों में होगा। जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस मकाम को, यानी जिसे किबला बनाया गया है, ऐसा पहचानते हैं जैसा अपनी औलाद को पहचानते हैं, मगर उनमें से एक ग्रोह जानते बूझते हक को छुपा रहा है। ये कतई ये कमरे हक है जो तुम्हारे रब की तरफ से, लिहाजा तुम हरगिज किसी शक में ना पड़ो। हर एक के लिए एक रुख है जिसकी तरफ वो मुड़ता है, बस तुम भलाइयों की तरफ सबकत करो, जहां भी तुम होगे अल्लाह तुम्हें पालेगा, उसकी कुदरत से कोई चीज बाहर नहीं। तुम्हारा गुजर जिस मकाम से भी हो वहीं से अपना रुख नमाज के वक्त मस्जिद हराम की तरफ फेर दो, क्योंकि तुम्हारे रब का बिल्कुल बरहक फैसला है, अल्लाह तुम लोगों के अमाल से बेखबर नहीं है। जहां से भी तुम्हारा गुजर हो अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ फेरा करो और जहां भी तुम हो उसी की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो, ताकि लोगों को तुम्हारे खिलाफ कोई हुज्जत ना मिले। हाँ, इनमें से जो जालिम है उनकी जबान किसी हाल में बंद ना होगी, तो उनसे तुम ना डरो बल्कि मुझसे डरो, और इसलिए कि मैं तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दूं, और तवक्को ये है कि मेरे इस हुक्म की पैरवी से तुम उसी तरह फला का रास्ता पाओगे जिस तरह तुम्हें उस चीज से फला नसीब हुई है कि हमने तुम्हारे दरमियान खुद तुम में से ही एक रसूल भेजा जो तुम्हें हमारी आयात सुनाता है, तुम्हारी जिंदगियों को संवारता है, तुम्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है, तुम्हें वो बातें सिखाता है जो तुम ना जानते थे। लिहाजा तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूंगा, मेरा शुक्र करो, कुफराने नेमत ना करो। साथियों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चार फराइज मनसबी थे, इसका जिक्र पहले भी आया, यहाँ भी आया, आगे भी आएगा, जब ये नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आएगा तो वहां मैं इस चीज को ज्यादा वाजे करूंगी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे
उनका काम था तस्किया करना, तालीम देना, अहकामात बताना और हिकमत की तालीम देना। तो ये चीजें मैं आप वहां पे इंशाल्लाह तारा और इसको तब एलैबोरेट करूंगी, ज्यादा वाजे करके बताऊंगी। यहाँ अल्लाह ताला कह रहे हैं मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, तुम मुझे याद रखो मैं तुम्हें याद रखूंगा, और मेरा शुक्र करो और कुफराने नेमत ना करो। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो सबर नमाज से मदद लो, अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाए उन्हें मुर्दा ना कहो, ऐसे लोग तो हकीकत में जिंदा हैं मगर तुम्हें उनकी जिंदगी का शऊर नहीं है। और हम जरूर तुम्हें खौफ व खतर, फाका कशी, जानो माल के नुकसानात और आमदनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। इन हालात में जो लोग सबर करेंगे और जब कोई मुसीबत पड़े तो कहेंगे हम अल्लाह ही के हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें पलट के जाना है, उन्हें खुशखबरी दे दो कि उन पर उनके रब की तरफ से बड़ी इनायात होंगी और उसकी रहमत उन पर साया करेगी और ऐसे ही लोग रास्त रहोगे। साथियों यहाँ पे लफ्ज इब्तिला और आजमाइश का है और ये इस्लाम की जो है बुनियादी इस्तिलाहत में से एक है। अल्लाह ताला आगे भी कुरान में आएगा कि अल्लाह ताला सिर्फ ये कह देने से कि मैं मुसलमान हूं, मैं ईमान लाया, मैं इन चीजों पे यकीन रखता हूँ या इन चीजों पे मैंने ईमान लाया और हमें जन्नत में दाखिल कर देगा। अल्लाह जरूर आजमाता है, अल्लाह देखता है कि खरा कौन है और खोटा कौन है और कौन है कि जो अल्लाह के कहे हुए हर हर हुक्म पे अमल करता है। ये एक बहुत अहम इस्तिलाह है, तो हम जरा रुक के थोड़ा देखते हैं कि इब्तिला आजमाइश का क्या मतलब है। दीन इस्लाम की अहम असासी और बुनियादी इस्तिलाहात में से एक इस्तिलाह इब्तिला आजमाइश है। इंसानी जिंदगी ख्वाब इनफरादी हो या इज्तिमाई इब्तिला का होना जरूरी है। अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि वो आजमाएगा तमाम इंसान और ये वो तमाम इंसानों के लिए, इससे अंबिया, शहदा, औलिया, मुस्लिम, गैर मुस्लिम कोई नहीं बचता। हर इंसान को आजमाइश से गुजरना होता है। अल्लाह ताला ने दुनिया का तमाम साजो सामान और रिश्ते नाते इम्तिहान ही के लिए बनाए हैं। आजमाइश हर शख्स की होती है, खुशी, गमी, तकलीफ, ये जो अल्लाह ताला ने जिन बातों का जिक्र किया कि माल का घाटा, जान का खौफ, फाका कशी, ये मुस्लिम या गैर मुस्लिम का में कोई तफरीक नहीं, हर इंसान को इससे गुजरना होता है। मुसलमान की भी आजमाइश की जाती है, इसलिए उसे हर वक्त होशियार रहना चाहिए, अपने हालात और दिल का जायजा लेता रहना चाहिए कि मुझ पर जब आजमाइश आती है तो मेरा रवैया कैसा होता है। मुसलमान की आजमाइश ये देखने के लिए की जाती है कि खरा कौन है और खोटा कौन, और अलहदा भी हो जाए। बाज़ों का इंसान को माल, मर्तबा, ओहदा और दीगर वसाइल देकर, फजीलत देकर उसे तो आजमाया जाता ही है, दूसरों को आजमाया जाता है, यानी जिसको जो कुछ मिला उसकी आजमाइश तो हो ही रही होती है, उसके जरिए दूसरों की आजमाइश भी हो जाती है। साथ ही शैतान किस तरह आजमाया गया, आदम को जब मर्तबा और फजीलत दी गई तो शैतान के अंदर का खोट खुलकर सामने आ गया, वरना वो तो मौलमुल मलकीन बना हुआ था, वो तो फरिश्तों का उस्ताद बना हुआ था। लेकिन अल्लाह ताला ने जब आदम को मर्तबा फजीलत दिया, उसकी आजमाइश हो गई और उसके अंदर का शैतान जो अंदर का खोट था वो खुल के सामने आ गया। हदीसे मुबारका है कि तमाम लोगों में सबसे ज्यादा आजमाइश अंबिया की होती है, बंदे की आजमाइश उसके दीन की मुताबिक होती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कैसी सख्त आजमाइश की साथियों, इसके जाहिर हम कुरान से भी गुजर रहे हैं, उनकी सवाने हयात भी देखी है कि किस तरह जिंदगी में जो जो चीजें ऐसी होती हैं जिनसे इंसान प्यार कर सकता है, महबूब रखता है, उन सब में वो आजमाए गए, इसीलिए तो अल्लाह ने फिर उनको इमामुन नास बनाया गया। आप सल्लम की हम देखें तो कैसी कैसी आजमाइशें हुई, मक्की दौर था पूरा शोक दौर, मजाक उड़ाए, पत्थर खाए आप सल्लम ने, कत्ल तक की कोशिश उनकी की गई। मदनी दौर है तो गजवात हैं और जिंदगी में आप वैसे भी देखें तो माशाल्लाह हुजूर सल्लम के 7 बच्चों का हमें जिक्र मिलता है, उनकी 3 बेटे और 4 बेटियों का,
तो हुजूर सल्लम की का जब इंतकाल हुआ तो उन सात बच्चों में से उनकी सिर्फ एक बेटी जिंदा थी और वह फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा थी। तो सोचे एक वालिद के लिए कैसा इम्तिहान और आजमाइश थी कि उनकी जिंदगी में उनके छह बच्चों का इंतकाल हो गया था। कितनी बड़ी आजमाइश और किस तरह वो इस आजमाइश से गुजरे। इंसान को खौफ व खतर से अल्लाह ताला आजमाता है। इस आयत में है, जान का खौफ हो सकता है, माल के खत्म होने का खौफ हो सकता है, किसी के पास इख्तियार है, इक्तदार है, उसके छिन जाने का खौफ हो सकता है, बाजों का हुस्न के छिन जाने का खौफ हो जाता है, किसी ओहदे के छिन जाने का खौफ होता है। फिर जिन दिनों में जलजले, सैलाब और जंग हम सुन रहे होते हैं तो हमें होता है पता नहीं हम जहाँ रह रहे हैं वहां किस चीज में हम मुब्तला हो जाएं। तो असल चीज यही है कि अल्लाह आजमाता है और आजमा के सिर्फ ये देख रहा होता है कि इन तमाम मुश्किलात में जो जान की कोई बीमारी आजमाइश है, माल का ना होना या माल का ज्यादा होना भी आजमाइश है, कोई ओहदा मिल जाना आजमाइश है, हम आजमाइश में हमारा रवैया क्या है ये अल्लाह ताला देखता है। और फिर अल्लाह ताला कहता है कि जिस जब उन पर कोई मुसीबत आती है तो वो क्या कहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो फिर अल्लाह ताला उनके लिए कहते हैं कि खुशखबरी है, ए नबी उनको बशारत दे दें, खुशखबरी दे दें कि उनके रब की तरफ से उन पर बड़ी इनायात होंगी और उन पर रहमत साया करेगी, ऐसे ही लोग रास्तरो हैं। यकीनन सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है, लिहाजा जो लोग बैतुल्लाह का हज या उमरा करे उसके लिए कोई गुनाह की बात नहीं कि वो इन दोनों पहाड़ों के दरमियान सही कर ले, और जो बरजा और रहमत कोई भलाई का काम करेगा अल्लाह को उसका इल्म है और वो इसकी कदर करने वाला है। जो लोग हमारी नाजिल की हुई रोशन तालीमात और हिदायत को छुपाते हैं हालांकि वो जानते हैं कि सब इंसानों की रहनुमाई के लिए अपनी किताब में बयान कर चुके, यकीन जानो कि अल्लाह भी उन पर लानत करता है और तमाम लानत करने वाले भी उन पर लानत भेजते हैं। अलबत्ता जो इस रविश से बाज आ जाए और अपने तर्ज अमल की इस्लाह कर लें और जो कुछ छुपाते थे उसे बयान करने लगे उनको मैं माफ कर दूंगा और मैं बड़ा दरगुजर करने वाला और रहम फरमाने वाला हूँ। ये हिदायत हमारे लिए भी है, इसमें पिछली उम्मत के लिए भी था कि उन्होंने जो कुछ छुपाया वो उन्होंने गलत किया और हम जो है हम तक भी जो चीज पहुंची हम इसे छुपाए ना, उसको दबा के ना बैठ जाएं बल्कि पूरी इंसानियत तक उसको पहुंचाने की कोशिश करें। जिन लोगों ने कुफर का रवैया अख्तियार किया और कुफर की हालत में ही जान दी उन पर अल्लाह और फरिश्तों और तमाम इंसानों की लानत है, साथ ही लानत है अल्लाह की रहमत से दूरी और इसी लानत जिंदगी की हालत में वो हमेशा रहेंगे, ना उनकी सजा में तख़फीफ होगी और ना उन्हें फिर कोई दूसरी मोहलत दी जाएगी। तुम्हारा खुदा एक ही है, उस रहमान और रहीम के सिवा कोई खुदा नहीं। इस हकीकत को पहचानने के लिए अगर कोई निशानी और अलामत दरकार है तो जो लोग अकल से काम लेते हैं उनके लिए आसमान और जमीन की साख्त में, रात दिन के पहम एक दूसरे के आने जाने में, उन कश्तियों में जो इंसान के नफे की चीजें लिए हुए दरियाओं और समुद्रों में चलती फिरती हैं, बारिश के उस पानी में जिसे अल्लाह ने ऊपर से बरसाया है और फिर उसके जरिए मुर्दा जमीन को जिंदगी बख्शता है और अपने इसी इंतजाम की बदौलत जमीन में हर किस्म के जानदार मखलूक को फैलाता है, हवाओं की गर्दिश में और उन बादलों में जो आसमान और जमीन के दरमियान ताबे फरमान बनाकर रखे गए बेशुमार निशानियां हैं मगर वहदत खुदा बंदी पर दलालत करने वाले इन खुले खुले आसार के होते हुए भी कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरों को उसका हमसर और मद मुकाबिल ठहराते हैं और उनके ऐसे गर्वीदा हैं जैसे अल्लाह की गर्वीदगी होनी चाहिए। साथियों ये आयत जो है इसको आयातुल आयात कहते हैं। आयात क्या होती है? लफ्ज आयत जो है अरबी में इसका मतलब होता है निशानी। निशानी कोई ऐसी चीज जिसको देख के कोई याद आए, जैसे मेरी कोई दोस्त मुझे कोई गिफ्ट दें और फिर बड़े पाकिस्तान में वो रहती हूँ, बड़े अरसे बाद ना मैं पाकिस्तान ना गई हूँ, पूरा एक साल वो जहन में ना आए, उनका तोहफा कोई अलमारी साफ करते हुए, कोई चीजें अरेंज करते हुए घर में कहीं मुझे नजर आए और मुझे फौरन नजर, अच्छा ये मेरी इस दोस्त ने मुझे दिया था और मुझे याद आ जाए, तो वो चीज उनकी निशानी है। निशानी से जो चीज याद आ जाए, वो फर्द याद आ जाए, वो काम याद आ जाए, वो चीज याद आ जाए। तो अल्लाह ताला ने तीन तरह की निशानियों का जिक्र किया है। एक तो आयात आफाकी है, यानी पूरी कायनात में जो निशानियां फैली हैं
उनको देखकर हम अल्लाह को याद कर सकते हैं। अल्लाह अगर भूल जाए या अल्लाह की कुदरत पे हमें किसी को उस तरह का एतमाद ना रहे, या वो कहे कि पता नहीं किसने बनाई है, तो अल्लाह ताला की निशानियां पूरी कायनात में बिखरी हुई हैं, और हर चीज का जिस तरह से इंतजाम चल रहा है, जिस तरह उसमें यगानगत है, उससे एहसास होता है कि कोई एक ही हस्ती है जिसका ये सारा किया हुआ काम है। तो वो अल्लाह की, तभी अल्लाह ताला कहते हैं कि आंख उठा के देखो कायनात की तरफ, तुम्हें खुद ही अल्लाह ताला हर जगह उसकी निशानियां, उसकी अजमत बिखरी भी नजर आएगी। ईमान लाना मुश्किल नहीं होगा अल्लाह की जात पे। फिर आयात अनफोसी, हमारी अपनी नफ्स में, मेरी जात में अल्लाह ताला की कितनी निशानियां। हम अगर एक लम्हे के लिए सोचें कि हमारे जिस्म के अंदर कितनी मशीनरीज लगी हुई है, किडनी कैसे काम कर रहा है, हमारा हार्ट कैसे काम कर रहा है, हमारा लिवर कैसे काम कर रहा है, दिमाग कैसे काम कर रहा है, मेरी जबान कैसे काम कर रही है, मैं कैसे कोई चीज यहाँ सेव करती हूँ, डेटा सेविंग होती है, और फिर वो जब मुझे चाहता है, कितनी फाइल्स हैं जो मेरे दिमाग में है और मेरी ये क्लिक की मोहताज है कि मैं क्लिक करती हूँ और वो चीज वाजे होके सामने आ जाती है। तो अल्लाह ये कौन कर रहा है, ये किसने बनाया, मैंने खुद अपने आप को नहीं बनाया। आप एक दफा सोचें, कभी नाक बंद हो जाए या सांस का मसला हो, तो आप सोच के खींच के सांस ले, तो सांस लेना अजाब बन जाता है, मुश्किल लग रहा होता है। हम चलते फिरते कैसे सांस ले रहे होते हैं, हमारे जिस्म में खून की कैसी गर्दिश जा रही है। किसी को किडनी का मसला हो जाए, तो वो चीज जब किडनी ऑटोमेटिकली अपना बगैर किसी तकलीफ के काम कर रही होती, तो हमें कुछ सोचना ही नहीं पड़ता, कोई तकलीफ नहीं होती है। जहां कोई एक ऑर्गन, कोई एक उज्व हमारा गड़बड़ कर जाए, तो हमें एहसास होता है कि चीजें कैसे चल रही हैं। तो अल्लाह ताला की जात है, मेरे अपने अंदर अल्लाह ताला की निशानियां हैं, इर्द गिर्द इंसानों में मेरे अल्लाह ताला की निशानी, और फिर अल्लाह की आयात, एक आयत कुरानी भी अल्लाह ताला की निशानी है, अल्लाह का कलाम निशानी है। तो इस आयत में अल्लाह ताला की आफाकी निशानियों का जिक्र किया गया, ये भी आगे आएगा, तो मैं इस पे कुरान की तमासील और कुरान की तस्वीर कशी के बारे में बात करूंगी, किस खूबसूरती से अल्लाह ताला हमें नेचर के थ्रू, जो नेचुरल चीजें, उनके थ्रू अपनी अपनी तरफ, अपनी वहदानियत की दावत देते हैं और उसका इजहार करते हैं। हालांकि ईमान रखने वालों के लिए, अच्छा ये बड़ी खूबसूरत आयत है, और हम सबको साथियों यहाँ भी रुक के सोचना चाहिए कि क्या वाकई हम अल्लाह से वैसी मोहब्बत करते हैं, क्या हमारी मोहब्बत अल्लाह से हर चीज से बढ़कर है। मैं उन चीजों को अपने जहन में एक एक करके, जैसे मैंने कहा ना फाइल्स हैं, वो फाइल्स खोलते जाऊं, औलाद की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, कोई ओहदा है तो उसकी मोहब्बत, अपने आप से मोहब्बत यानी अपनी सलाहियतों से मोहब्बत, कोई भी चीज, या जैसे जो फिर बुजुर्गों से मोहब्बत, कोई भी मोहब्बत, अकीदत, मैं उस फाइल को अपने सामने लाऊं और देखूं क्या अल्लाह से मेरी मोहब्बत कितनी है। अगर ज्यादा है तो सिर्फ ज्यादा नहीं होनी, अल्लाह ने क्या अशद्दो, सबसे ज्यादा शदीद मोहब्बत। बच्चे होते हैं ना, तो बाज़ औक़ात बहन भाई होते हैं, तो आपस में माँ बाप से कभी पूछते हैं आप किससे मोहब्बत करते हैं, किससे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, किससे सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, और उनको खुशी होती है कि अगर मेरा नाम लिया जाए कि सबसे ज्यादा मैं इस तुमसे मोहब्बत करता हूं, तो बड़े खुश होते हैं बच्चे इस बात से। और अल्लाह ताला को भी यही चीज अच्छी लगती है, अल्लाह ताला भी हमसे चाहते यही है कि हम अल्लाह ताला से शदीद मोहब्बत करें। साथियों शदीद मोहब्बत ही, ये जो भी आजमाइशों का जिक्र किया, ये जो इम्तिहान है उनका जिक्र किया, इम्तिहानों से, आजमाइशों से सुकून से गुजारने वाली चीज सिर्फ शदीद मोहब्बत होती है। हम जिससे मोहब्बत करते हैं ना, उसके लिए फिर सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार होते हैं। हजरत इब्राहिम का किरदार हमारे सामने, औलाद के गले पे छुरी फेर दी जाती है अगर अल्लाह ताला से शदीद मोहब्बत हो। ईमान रखने वाले लोग सबसे बढ़कर अल्लाह को महबूब रखते हैं। काश जो कुछ अजाब को सामने देखकर इन्हें सूझने वाला है, वो आज इन जालिमों को सूझ जाए कि सारी ताकतें और सारे इख्तियारात अल्लाह ही के कब्जे में, और ये कि अल्लाह सजा देने में भी बहुत सख्त है। जब वो सजा देगा, उस वक्त कैफियत ये होगी कि वही पेशवा और रहनुमा जिनकी दुनिया में पैरवी की गई थी, अपने पैरों से बेताल्लुकी जाहिर करेंगे, मगर सजा पाकर रहेंगे, उनके सारे असबाब वसाइल का सिलसिला कट जाएगा। और वो लोग जो दुनिया में उनकी पैरवी करते थे, कहेंगे कि काश
हमको फिर एक मौका दिया जाता कि जिस तरह आज ही हमसे बेजारी जाहिर कर रहे हैं, हम इनसे बेजार होकर दिखा देते। यूं अल्लाह उन लोगों के वो अमाल जो ये दुनिया में कर रहे हैं उनके सामने इस तरह लाएगा कि ये हसरतों और पशिमानियों के साथ हाथ मलते रह जाएंगे, मगर आग से निकलने की कोई राह ना पाएंगे। लोगों, जमीन में जो हलाल और पाकीजा चीजें हैं उन्हें खाओ और शैतान के बताए हुए रास्ते पे ना चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। तुम्हें बदी और फहाश का हुक्म देता है और ये सिखाता है कि तुम अल्लाह के नाम पर वो बातें कहो जिनके मुतालिक तुम्हें इल्म नहीं वो अल्लाह ने फरमाई। उनसे जब कहा जाता है कि अल्लाह ने जो अहकाम नाजिल किए उनकी पैरवी करो, तो जवाब देते हैं, हम तो उसी तरीके की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया। अच्छा, अगर उनके बाप दादा ने अकल से कुछ काम भी ना लिया हो, राह रास्त ना पाई हो, तो क्या फिर भी उन्हीं की पैरवी किए चले जाएंगे? ये लोग जिन्होंने खुदा के बताए हुए तरीके पे चलने से इनकार कर दिया, उनकी हालत बिल्कुल ऐसी है जैसे चरवाहा जानवरों को पुकारता है और वो हाँक पुकार की सदा के सिवा कुछ नहीं सुनते। ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, इसलिए कोई बात इनकी समझ में नहीं आती। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, अगर तुम हकीकत में अल्लाह ही की बंदगी करने वाले हो, तो जो पाक चीजें हमने तुम्हें बख्शी हैं उन्हें बेतकल्लुफ खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह की तरफ से अगर कोई पाबंदी तुम पर है तो वो ये कि मुर्दार ना खाओ, खून से और सुअर के गोश्त से परहेज करो, और कोई ऐसी चीज ना खाओ जिस पर अल्लाह के सिवा किसी और का नाम लिया गया हो। हाँ, जो चीज जो शख्स मजबूरी की हालत में हो और वो इनमें से कोई चीज खा ले बगैर इससे कि कानून छिकने का इरादा रखता हो या जरूरत की हद से तजावुज करे, तो उस पर कुछ गुनाह नहीं, अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। साथियों, ये आयात हलाल और हराम के हवाले से जो जिक्र है वो आगे भी आएगा, तो हम इंशाल्लाह सूरह अनआम में इनका जिक्र करेंगे, इन पे तफसील से बात करेंगे। हक ये कि जो लोग उन अहकाम को छुपाते हैं जो अल्लाह ने अपनी किताब में नाजिल किए हैं और थोड़े से दीन भी दुनियावी फायदों पर उन्हें भीड़ चढ़ाते हैं, वो दरअसल अपने पेट आग से भर रहे हैं। कयामत के रोज अल्लाह हरगिज उनसे बात ना करेगा ना उन्हें पाकीजा ठहराएगा, और उनके लिए दर्दनाक सजा है। ये वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले दलालत खरीदी और मगफिरत के बदले अजाब मोल लिया। कैसा अजीब है इनका हौसला कि जहन्नुम का अजाब बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। ये सब कुछ इस वजह से हुआ कि अल्लाह ने ठीक ठीक हक के मुताबिक किताब नाजिल की थी, मगर जिन लोगों ने किताब में इख्तिलाफात निकाले वो अपने झगड़ों में हक से दूर निकल गए। वाकई कितना हौसला है उनका कि इस दुनिया में थोड़ी सी तकलीफ उठा के दीन पे अमल नहीं करते, उसके तकाजों को पूरा करने की कोशिश नहीं करते और जहन्नुम की आग बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। नेकी ये नहीं है कि तुमने अपने चेहरे मशरिक की तरफ कर लिए या मगरिब की तरफ। लैसल बिर्रा, अब ये आयते बिर है, नेकी है क्या, अल्लाह ताला ये बता रहे हैं। नेकी ये है कि आदमी अल्लाह को योम आखिर को, मलाइका को और अल्लाह की नाजिल की हुई किताब और उसके पैगम्बरों को दिल से माने और अल्लाह की मोहब्बत में अपना दिल पसंद माल रिश्तेदारों और यतीमों और मस्कीनों और मुसाफिरों पर मदद के लिए हाथ फैलाने वालों पर गुलामों की रिहाई पर खर्च करने पर खर्च करे, नमाज कायम करे, जकात दे, और नेक वो लोग हैं कि जब अहद करें तो उसे पूरा करें और तंगी और मुसीबत के वक्त में और हक व बातिल की जंग में सबर करें। यह है रास्त बास लोग और यही लोग मुत्तकी हैं। साथियों, लोगों के जहन में नेकी के मुख्तलिफ तसव्वुरात होते हैं। कोई तबका ऐसा होता है जिसका जहन में तसव्वुर ये होता है कि सच बोलना चाहिए, किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, हक नहीं मानने चाहिए, ये नेकी है। बाकी नमाज रोजा तो बस अल्लाह के लिए है, वो जिसको चाहेगा माफ कर देगा। असल चीज तो इंसानियत है, इंसानों के साथ अच्छे से रहना चाहिए। कुछ लोग हैं वो मजहब के मजाहिर को लेके बैठ जाते हैं, वो कहते हैं असल चीज नमाज रोजा हज ज़कात ही है, फिर वो यतीमों का माल भी खा रहे होते हैं और सूद भी खा रहे होते हैं, सूद का कारोबार भी कर रहे होते हैं, दूसरी गलत काम भी कर रहे होते हैं, लोगों के हुकूक भी नहीं अदा करते, वो कहते हैं कि यही नेकी है। अल्लाह ताला बताते हैं कि नेकी क्या है, यहाँ पे नेकी असल में क्या चीज है। और ये सारे तहवील काबा उससे पहले हो चुका था, लोगों के जहन में था कि अब हमारी नमाजों का क्या हुआ, तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मशरिक मगरिब की तरफ रुख मोड़ देना नेकी नहीं है, बल्कि नेकी कुछ और है। साथियों, नेकी के साथ हमारे जहन में ये तसव्वुर आता है, ज़ाहिर अल्लाह पर ईमान, यौम आखरत, मलाइका, अल्लाह की नाजिल की हुई किताब और पैगंबरों को दिल से माने। ये तो हो गई ईमान, ईमानियात ना, कि जिसमें इबादत भी इसी के अंडर आ गई, लेकिन अल्लाह ताला ने नमाज रोजे का आगे, जकात का आगे जिक्र किया है।
उसके बाद है अल्लाह की मोहब्बत में अपना दिल पसंद माल, रिश्तेदार, यतीमों, मस्कीनों, मुसाफरों, मदद पर हाथ फैलाने वालों, गुलामों की रहाई पे खर्च करे। साथियों, अल्लाह ताला की मोहब्बत में अपना माल खर्च करना, भूखा हो उसे खाना खिलाना, जो भी लिबास हो उसे लिबास पहनाना, किसी पे कर्ज का बोझ है उसे बोझ से छुड़ाना, किसी पे कोई बोझ है उसे बोझ से निकालना, मदद के लिए हाथ फैलाने वाले की ऐसी मदद करना कि वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाए। वैसे तो साथियों यहाँ पर माल खर्च करने का जिक्र किया गया है ना, मदद की बात की है, लेकिन नेकी खिदमत खल्क भी है जो दामे दरमे सुखने की जाती है। भूखा सिर्फ खाने का भूखा नहीं होता, किसी को वक्त की भूख होती है, किसी को सुनाने की भूख होती है, किसी को तन्हाई की भूख हो सकती है, तो हमें उन भूख को भी पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। हम अपना वक्त दें, अपना किसी को किसी के पास बैठ के सुन लें, खास तौर पे बुजुर्गों को। इसी तरह लिबास भी हमें बेलिबास किसी को नहीं करना चाहिए, लिबास दें किसी को। आम दुनिया में भी जो लिबास है वो भी उसमें हेल्प करें, किसी के पास नहीं है, लेकिन अपनी जबानों को भी कंट्रोल करें, दूसरों को उससे भी बेलिबास ना करें। नजवा, गीबत, ऐब जोई, गुस्से में आके हम दूसरों को बेलिबास कर देते हैं, उससे भी बचें। प्यास जो है, ठंडे पानी के कूलर्स भी हम लगवाएं, पानी से कुएं भी खुदवाएं, लेकिन कोई हक की तलाश में है, उसको उसकी प्यास है, किसी को इल्म की प्यास है, हम वो भी पूरी करने की कोशिश करें। जो गुलामी है वो तो एक तो उस दौर के गुलाम जो थे कि जिनको पैसे देकर ही आप छुड़वा सकते थे, एक तो वो गुलामी है, और आज भी जो पाकिस्तान में भट्टों पे काम करने वाले कुछ ऐसे लोग होते हैं, नस्ल दर नस्ल गुलाम ही चले जा रहे हैं। जो जागीरदार हैं, सरमायेदार हैं, उनको एक तरह से पूरे खानदान को ही यरगमाल बनाया होता है, तो हम वो फंदे उनकी कर्ज की सूरत में फंदा होता है, या बाज़ोकात रस्म और रिवाज के फंदों में इंसान जकड़ा होता है। वो आजादी चाहता है लेकिन उसकी गर्दन नहीं उससे छूट रही होती, नफ्स का कोई गुलाम होता है, कोई अना का गुलाम होता है, तो हमें उन्हें भी बचाने की कोशिश करनी चाहिए। मदद के लिए, माल के लिए भी हाथ फैला सकता है, और कोई किसी मामले में भी हमारा साथ चाह सकता है, किसी को किसी मामले में हमारी सपोर्ट चाहिए हो सकती है, कोई इलाज के लिए हमारा मदद का खासगार हो सकता है, कोई खातून कोई ऐसी हो सकती है जो अपने बच्चों की शादी के अच्छे रिश्ते के लिए मदद चाहती हो, किसी को ऐसा हो सकता हो कि उस लिहाज से कोई अच्छा मशवरा चाहिए हो, तो हमें इन सारी चीजों का भी ख्याल रखना चाहिए। और साथियों, मैं इस वक्त आपके सामने एक चीज रखती हूँ कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहली वही नाजिल हुई थी, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापिस आए और वो कांप रहे थे, और उन्होंने खदीजा को बताया कि वो पूरा अपना खौफ से लरसते हुए आए, और उन्हें कहा कि मुझे कुछ उड़ा दो, मुझे कुछ उड़ा दो। हजरत खदीजा ने आपकी हिम्मत बंधाई और फिर आपको एक चादर दी, और उसके बाद उन्होंने पूछा कि हुआ क्या, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा वाकया बयान किया, तो हजरत खदीजा ने उनको किस अल्फाज से तसल्ली दी, आप तो सच बोलते हैं, सिला रहमी करते हैं, अमानतें अदा करते हैं, मजबूरों बेकसों को सहारा देते हैं, मेहमानों की तवाजो करते हैं, हक के कामों में मदद करते हैं, भला अल्लाह ताला आपको कैसे जाया कर देगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम जिंदगी देखें तो साथियों हम देखते हैं कि उनकी जिंदगी इबारत ही खिदमत खल्क से थी। आपने हक पहुंचाने माने में जिस जांच फिशानी के साथ लोगों की खिदमत की, उन्हें उनकी फला और उनकी भलाई के लिए खिदमत की, वो भी तो खिदमत खल्की है। इसके अलावा हम देखते हैं कि बड़े बड़े काम करने वाले लोग भी लमूम राबता अवाम के लिए वक्त नहीं निकालते ना इस तरफ तवज्जो देते हैं, बाज तो खिलवत पसंद हो जाते हैं, बाज में खुशकी मिजाज पैदा हो जाती है, कुछ किबर का शिकार होकर अपने आप को खुद ही बहुत कुछ ऊंचा समझते हैं। मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई अजमत के मकाम पर फाइज थे और तारीख का रुख बदलने वाला कारनामा अंजाम दे रहे थे, इसके बावजूद अवामी हलकों से पूरी तरह मरबूत थे, जमात और माशरे के अफराद से शख्सी और निजी ताल्लुक रखते थे। आपका मामूल था रास्ते मिलने वालों से सलाम करते, सलाम कहने में पहल करते, किसी को पैगाम भिजवाते तो साथ सलाम भिजवाते, बीमारों की आयादत का एहतमाम करते, सरहाने बैठ के पूछते
तुम्हारी तबीयत कैसी है? बीमार की पेशानी और नब्ज पर हाथ रखते, कभी सीने और पेट पर दस्ते शफकत फेरते, कभी चेहरे पर खाने को पूछते, बीमार किसी ख्वाहिश का, जिस चीज की ख्वाहिश का इजहार करते, और अगर मुजिब ना होती तो मंगवा कर देते, तसल्ली देते और कहते फिक्र ना करो, खुदा ने चाहा तो जल्द सेहत याब होगे। फिर तवाजो की इंतहा ये थी कि मुनाफिकीन के लीडर अब्दुल्ला इब्ने उबई की तक की आदत फरमाई, किसी शख्स की वफात हो जाती तो तशरीफ ले जाते, मैयत के लवायकीन से हमदर्दी का इजहार करते, और जनाजा चाहे मुस्लिम का होता गैर मुस्लिम का खड़े हो जाते, बाद में इस तरीके को मंसूख कर दिया था। कोई मुसाफिर सफर से वापस आता, हाजी देता तो उससे मानका करते, बाज़ोकात पेशानी चूम लेते, किसी सफर के लिए रुख्सत फरमाते तो कहते भाई हमें अपनी दुआओं में याद रखना, बूढ़ों का एहतराम करते। फतेह मक्का के मौके पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक अपने ज़ईफ़ुल उमर वालिद को बैत इस्लाम के तशरीफ आपकी खिदमत में लेके आए तो फरमाया इन्हें क्यों तकलीफ दी, मैं खुद इनके पास चला जाता। मुरव्वत की इंतहा यह थी कि मदीने की एक औरत जिसकी अकल में कुछ फुतूर था कहती कि मुझे आपको कुछ कहना है, आप फरमाते कि तुम चलो किसी जगह इंतजार करो मैं आता हूँ, और फिर आप जाके उसकी बात सुनते और उसका काम करते, और लोगों का सामान उठाना, लोगों की वैसे खिदमत करना, ये हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से सीखा। अच्छा साथियों, अब है एक मिनट जी। अच्छा फिर अच्छा देखें, अल्लाह ताला ने खिदमत खल्क को पहले लाए, फिर नमाज और रोजा अपनी इबादत को बाद में लाए, और नेक लोग वो हैं जो अहद करें तो वफा करते हैं, और तंगी और मुसीबत के वक्त में और हक़ो बातिल की जग में सबर से काम लेते हैं, यह है रास्तबाज लोग और यही लोग मुत्तकी हैं। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, तुम्हारे लिए कत्ल के मुकदमों में कसास का हुक्म लिख दिया गया है, आजाद आदमी ने कत्ल किया हो तो उस आजाद से ही बदला लिया जाएगा, गुलाम कातिल हो तो गुलाम ही कत्ल किया जाएगा, औरत उस जुर्म की मुर्तकी हो तो उस औरत ही से कसास लिया जाएगा। हाँ अगर कातिल के साथ उसका भाई नरमी करने के लिए तैयार हो तो मारूफ तरीके के मुताबिक खून बहाकर तस्फिया होना चाहिए, और कातिल को लाजिम है कि रास्ते के साथ खून बहा अदा करे, ये तुम्हारे लिए तुम्हारे रब की तरफ से तख़फीफ है और रहमत है। इस पर भी जो ज्यादती करे उसके लिए दर्दनाक सजा है। अक्लो खिद रखने वाले तुम्हारे लिए कसास में जिंदगी है। उम्मीद है कि तुम इस कानून की खिलाफ वर्जी से परहेज करोगे। कोई जुर्म करे उसको उसकी सजा मिले, कत्ल का बदला कत्ल हो तो माशरे में कत्ल और फसाद और फितना फैलेगा नहीं बल्कि रुक जाएगा। तुम पर फर्ज किया गया है जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आए और अपने पीछे माल छोड़ रहा हो तो वालदेन और रिश्तेदारों के लिए मारूफ तरीके से वसीयत करे, यह हक है मुत्तकी लोगों पर। फिर जिन्होंने वसीयत सुनी और बाद में उसे बदल डाला तो उसका गुनाह उन बदलने वालों पे होगा। ये जब बाद में तो अल्लाह ताला ने विरासत के कानून नाजिल कर दिए, फिर वसीयत 1/3 तक रह गई, बाकी जो अल्लाह ताला ने जिसका जो हिस्सा रखा है उसी के मुताबिक विरासत तकसीम होगी। अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है, अलबत्ता जिसको ये अंदेशा हो कि वसीयत करने वालों ने दानिश्ता या कसदन ना दानिश्ता या कसदन हक तलफी की है, और फिर मामले से ताल्लुक रखने वालों के दरमियान वो इसलाह करे तो उस पर कुछ गुनाह नहीं, अल्लाह बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए जिस तरह तुमसे पहले अम्बिया के पैरों पर फर्ज किए गए थे, इससे तवक्को है कि तुम में तकवा की सिफ्त पैदा होगी। चंद मुकर्रर दिनों के रोजे हैं, अगर तुम में से कोई बीमार हो या सफर पे हो तो दूसरे दिनों में इतनी तादाद पूरी कर ले, और जो लोग रोजा रखने की कुदरत रखते हैं और फिर ना रखें तो ये वो फिदिया दें। एक रोजे का फिदिया एक मस्कीन को खाना खिलाना है, और जो अपनी खुशी से कुछ ज्यादा भलाई करे तो ये उसी के लिए बेहतर है, लेकिन अगर तुम समझो तो तुम्हारे हक में अच्छा यही है कि रोजा रखो। साथियों एक मिनट में जरा दूसरी अब बुक से कंसल्ट कर रही हूँ। साथियों पहले तो हम इस लफ्ज सोम को जो रोजा है इसका देख लेते हैं कि अरबियों के यहाँ सोम या स्याम का लफ्ज किस तरह इस्तेमाल होता था। अरब खुद तो रोजा नहीं रखते थे, अलबत्ता अपने घोड़ों को रखवाते थे। उसकी वजह यह थी कि अक्सर अरबों का पेशा जो था गारतगरी लूट मार था, मुख्तलिफ कबाइल के माबैन वक्फे वक्फे से जंगे होती रहती थी, इन कामों के लिए उन घोड़ों को
कि उनको घोड़ों की जरूरत थी और घोड़ा इस मकसद के लिए निहायत मौजूद जानवर था कि उस पर बैठकर तेजी से जाएं, लूट मार करें, शब खून मारें और तेजी से वापस आ जाएं। घोड़ा जहां तेज रफ्तार जानवर है वहां नाजुक मिजाज भी है। चुनाचे तरबियत के लिए उन घोड़ों से वो ये करते थे कि उनको भूखा प्यासा रखते थे और उनके मुंह पर कोई कवर सा चढ़ा देते थे। इस अमल को वो सोम कहते थे और जिस घोड़े पर यह किया जाए उसे साइम कहते थे। इस तरह वो घोड़ों को भूख प्यास झेलने का आदि बनाते थे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने तशरीफ लाए तो यहाँ यहूद के यहाँ रोजा रखने का रिवाज था। वो आशूरा का रोजा भी रखते थे इसलिए कि इस रोज बनी इसराइल को फिरौनियों से निजात मिली थी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को इब्तिदान हर महीने अय्याम बैत के 3 रोजे रखने का हुक्म दिया। बाद में जब पूरे महीने के रोजे फर्ज कर दिए गए तो फिर ये रोजे नफली रोजे बन गए, जिसकी मर्जी है रखे, जिसकी मर्जी है वो ना रखे। हर महीने में 3 दिन रोजे रखने का हुक्म शुरू में इसलिए दिया गया कि आहिस्ता आहिस्ता इंसान को आदत हो, और उन रोजों के लिए यह था कि जो शख्स ये रोजा ना रखे वो इसका फिदिया दे। अगर बीमार हो, मुसाफिर ना हो, रोजा रखने की ताकत ना रखता हो तो रोजे का फिदिया दे दे। लेकिन जब रमजान के रोजों की फर्जियत का हुक्म आ गया तो ये रुख्सत खत्म हो गई। उसमें फिर सिर्फ उन लोगों के लिए रह गई कि जो बहुत बूढ़े हों या किसी ऐसी सख्त बीमारी में मुब्तला हों के रोजा रखने के लिए जान की हलाकत का अंदेशा, और वो बाद में भी ना साल पूरे अगले रमजान तक किसी भी वक्त रोजा ना रख सके, तो उनके लिए ये चीज खत्म हो गई। साथियों, रोजा क्या है और रोजे का और कुरान का आगे हम पढ़ेंगे। जैसे आगे है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोजे फर्ज किए, मैंने पढ़ लिया। रमजान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया जो इंसानों के लिए सरासर हिदायत है और ऐसी वाज़े तालीमात पर मुश्तमिल है जो राह रास दिखाने वाली और हक़ो बातिल का फर्क खोल कर रख देने वाली है। लिहाजा अब से जो शख्स इस महीने को पाए उसको लाजिम है कि इसके पूरे महीने के रोजे रखे, और जो कोई मरीज हो या सफर हो तो वो दूसरे दिनों में रोजों की तादाद पूरी कर ले। अल्लाह तुम्हारे साथ नरमी करना चाहता है, सख्ती करना नहीं चाहता, इसलिए ये तरीका बताया जा रहा है ताकि तुम रोजों की तादाद पूरी कर सको और जिस हिदायत से अल्लाह ताला ने तुम्हें सरफराज किया उस पर अल्लाह की किब्रियाई का इजहार हो, एतराफ और शुक्र अदा करो। साथियों, रोजा, कुरान और तकवा, ये 3 चीजों को अल्लाह ताला ने एक जगह रखा है। पहले तो हम देखते हैं कि रोजा क्या है। जैसे मैंने पहले भी आपको कहा था कि इंसानी शख्सियत जो है वो 2 चीजों का मुरक्कब है, एक मादी जिस्म है और एक रूह है जो उसमें फूकी गई है। रूह जो है, हम सारी जिंदगी जो है अपने मादी जिस्म के तकाजों को पूरा करते रहते हैं, उसकी खिदमत में लगे रहते हैं, अच्छे से अच्छा खाना, अच्छे से अच्छा लिबास, जितना मौका मिले और जब मिले खूब आराम करना, जब जिस नफ्स का तकाजा हो तो उसकी ख्वाहिशात पूरी करना, और हम इसमें रूह को भूले रहते हैं। इंसान का मादी जिस्म क्योंकि जमीन से बना है इसलिए अल्लाह ताला ने उसकी तकवियत का तमाम सामान जमीन से ही फराम किया, गिज़ा और दिलचस्पियां सारी जमीन पर हैं और जमीन से फराम की। रूह क्योंकि ऊपर से आई है, अल्लाह की तरफ से आई है, इसलिए उसकी गिज़ा का इंतजाम अल्लाह ताला ने ऊपर से ही किया। कलाम रब्बानी और इल्हामी हिदायत के जरिए रूह रब्बानी को तकवियत पहुंचाई। कलाम रब्बानी, इल्हामी हिदायत और रोजे का आपस में बड़ा ताल्लुक है। हजरत मूसा ने कोहे तूर पर जो आयाम गुजारे जिसमें आपको तौरात अता हुई, आप रोजे और एतकाफ से रहे। हजरत ईसा पर जब नजूल इंजील हुई तो वो 40 दिन उन्होंने जंगल में गुजारे और आपने भी रोजे रखे और एतकाफ में वक्त गुजारा। अल्लाह ताला का आखिरी कलाम जिस हस्ती के जरिए दुनिया तक पहुंचा है, यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नज़ूल कुरान से कबल अपना ज्यादा ज्यादा वक्त गारे हिरा में गौर व फिक्र और इबादत इलाही में गुजारते, आप रोजे भी रखते, एतकाफ भी करते। इस तरह नज़ूल कुरान रब्बानी और रोजे और एतकाफ का आपस में गहरा ताल्लुक है। नबी अल्लाह की खातिर दुनिया से कनारा कशी इख्तियार करके अल्लाह से लौ लगाता है, जिस्म और रूह की तरबियत और तहारत और तस्किये के लिए अपने गिजा और नफ्स की दूसरी लज्जतों से कुछ दिनों के लिए दूर रहता है। इस तरह वो काबिल हो जाता है कि अल्लाह की उस अमानत के बोझ को उठा सके जिसे दूसरों तक पहुंचाना है। अब चूंकि अल्लाह के पैगाम को पहुंचाना उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी थी, इसलिए अल्लाह ताला ने हर साल 30 दिन के रोजों के जरिए मुसलमानों को ये मौका फराम किया कि वो अपनी रूह को तकवियत पहुंचाएं, अपने अंदर तकवा पैदा करें ताकि वो अल्लाह ताला की अमानत का बोझ उठा सकें।
साथियों, अल्लाह ताला रमजान के 30 रोजों के जरिए ताम आराम कलाम मनाम यानी सोने के हर वक्त चलने वाले सिलसिले को थोड़ा सा कंट्रोल में लाने की हमें प्रैक्टिस करवाते हैं, ताकि चंद दिनों के लिए हमारा जहन इन चीजों से हटकर कुछ और सोचने के काबिल हो और जिस्म और रूह के रूह भी पाक हो, रूह हमें महसूस भी हो। रोजा नफ्स इंसानी को काबू में रखने के लिए एक तरबियती कोर्स है, क्रैश कोर्स है। बजाय रोजे की सबसे बड़ी मुशक्कत भूख प्यास है, लेकिन असल में ये नफ्स की बेबसी की तकलीफ और मुशक्कत होती है। जब नफ्स चाहता है खाना खाया जाए तो खा नहीं सकते, जब भूख से निडाल जिस्म आराम चाहता है तो वक्फे वक्फे से नमाज के लिए खड़ा होना पड़ता है, जब सोना चाहता है तो रात में तरावी और सुबह सहरी के लिए जागने चाहता है। तो इस तरह अल्लाह ताला हमारे अंदर एक इनकलाब लेके आने की कोशिश करते हैं। और रमजान जाती एहतसाब और मुहासबे का भी महीना होता है कि हम अपनी आदत पे गौर करें, कुछ जो हम अपनाना चाहते हैं वो अपनाने की कोशिश करें। साथियों, वैसे तो मोमिन के दो रोजे हैं, एक आर्जी और एक दायमी। आर्जी रोजा तो रमजान में होता है जो सुबह सादिक से लेके गुरूब आफ्ताब तक रहता है, जिसमें खाना पीना और दूसरी चीजें हलाल जो है वो हम रुक जाते हैं उनसे। लेकिन एक हमारा दायमी रोजा भी है जो पैदा होने से लेके मौत तक है। इसमें हमने कोई भी अल्लाह के हुक्म के खिलाफ काम नहीं करना, कोई ऐसा काम नहीं करना जिसको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है। तो कैसे हो सकता है कि आर्जी रोजे में तो पाबंदी हम करें हर चीज की और दायमी रोजे में हम उसको खेल ही बना लें? तो हमें इस चीज पर भी गौर करने की जरूरत है। और साथियों, सबसे बड़ी बात कि अल्लाह ताला ने कहा कि रमजान का असल मकसद ये होता है कि तकवा हासिल होता है। अब तकवा क्या है? तकवा अंदर की कैफियत है। साथियों, में तालीम याफ्ता गैर तालीम याफ्ता फर्द में एक फर्क महसूस होता है ना, कि ये पढ़ा लिखा है तो उसके नशिस्त बर्खास्त में, लिबास में, बातचीत में, सोच में, अंदाज में, मामलात में एक फर्क होगा। इस तरह मुत्तकी और गैर मुत्तकी में भी फर्क होता है। वो सबसे बड़ा फर्क होता है किरदार का फर्क। यानी तकवा के वैसे मायने है कि किसी चीज से अपने आप को, जरा रसा चीज से अपने आप को बचाना है। अल्लाह ने इंसान की फितरत में ये रखा है कि वो नुकसानदेह और जरा रसा चीज से बचता है, जो चीज उसे नुकसान पहुंचाती है उससे बचने की कोशिश करता है। और लघवी मानों से तकवा में इसका मतलब ये है कि हम हर उस चीज से बचें जो जिंदगी के मकसद के खिलाफ हो और जो अल्लाह ताला को नापसंद हो। तो साथियों, असल रमजान हमें ये चीज हमारे अंदर करता है, क्योंकि हम खाना, हम कॉन्शियसली हमारा जहन खाने में प्याज में भूख लगती है, हम फ्रिज खोलते हैं, किचन में जाके देखते हैं, कुछ उठाते हैं, खा लेते हैं, प्याज लगती है। अल्लाह ताला उसको कंट्रोल करता है। और किस लिए कंट्रोल करता है? मैं क्यों नहीं अकेले भी हूं तो देख नहीं ये करती? क्योंकि मुझे अल्लाह मुझे देख रहा है, ये अल्लाह का हुक्म है और मुझे करना है। वो जो अल्लाह की मौजूदगी का एक एहसास है, अल्लाह ताला रमजान के 30 दिनों में वो हमारे अंदर पैदा चाहते हैं हम पैदा करें, और फिर वो ऐसा पैदा हो कि हम आइंदा जो साल है अगले रमजान तक जिसको जिंदगी और मौका मिले, वो हर वक्त उसका ध्यान ये रहे कि मुझे अल्लाह देख रहा है, मैं कभी उससे गाफिल ना हूं। मेरे अंदर एक कैमरा फिट हो जाए कि जिससे मुझे हर वक्त, जैसे आपको कहीं कैमरा हो ना, हम कॉन्शियस होते हैं, वीडियो कॉल हम कॉन्शियस होते हैं, शादियों में जब लोग होते हैं और जब कोई कैमरा लेके आता है, खाना खा रहे होते हैं तो कॉन्शियस हो जाते हैं। इसी तरह एक कैमरा हमारे अंदर फिट हो जाए हर वक्त कि अल्लाह मुझे देख रहा है। और इसका एहसास सिर्फ रमजान में नहीं बल्कि रमजान के बाद भी हम पर तारी रहना चाहिए। ये जो है ये रोजे की सबसे बड़ी नेमत है जो हमें मिल जाए, कि हमारे अंदर रमजान के बाद अल्लाह की मौजूदगी का एहसास इस तरह हो जाए कि एक एक लम्हे हमें महसूस हो कि अल्लाह हमें देख रहा है। और जाहिर है जब ये चीज हमारे अंदर आएगी तो जो मुत्तकी शख्स का फिर किरदार कैसा होगा, दूसरे उससे किस तरह महफूज हो जाएंगे और किस तरह वो दूसरों के लिए फायदेमंद हो जाएगा। हम आगे चलते हैं दोबारा तर्जुमे पे। ए नबी मेरे बंदे, अगर तुमसे मेरे मुतालिक पूछे तो उन्हें बता दो कि मैं उनसे करीब ही हूं। पुकारने वाला जब मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार सुनता हूं और जवाब देता हूं, लिहाजा उन्हें चाहिए कि मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं। ये बात तुम उन्हें सुना दो, शायद कि वो राय रास्त पा लें। यानी अल्लाह ताला ने वही वाली बात कि तकवा का एहसास हुआ तो वो एक मनफी इस लिहाज से कि वो
बुरी चीज गलत चीजों से बचने का है। और यहाँ अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, एक पॉजिटिव भी अल्लाह की फीलिंग हो कि हर वक्त हमें महसूस हो कि अल्लाह हमारे पास है, हमारे करीब है। जब मुझे कोई मुश्किल होगी मुझे सिर्फ अल्लाह के आगे हाथ फैलाने की देर है और अल्लाह ताला मेरी हर उस मुश्किल को आसान करेंगे जो मेरे हक में बेहतर होगी। तो अल्लाह ताला से दुआ का एक ऐसा ताल्लुक होना चाहिए, ये भी कॉन्शियसली हमें एहसास हो कि अल्लाह ताला हर वक्त हर जगह हर लम्हे हर मुश्किल में मेरे मेरी मदद करेंगे इंशाल्लाह ताला ना। तुम्हारे लिए तुम्हारे रोजों के जमाने में रातों को अपनी बीवी के पास जाना हलाल कर दिया गया है, वो तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो। अल्लाह को मालूम हो गया कि तुम लोग चुपके चुपके अपने आप से खयानत कर रहे थे, मगर उसने तुम्हारा कसूर माफ कर दिया और तुमसे दरगुजर फरमाया। अब तुम अपनी बीवियों के साथ शबाशी करो और जो लुत्फ अल्लाह ने तुम्हारे लिए जायज करार दे दिया उसे हासिल करो। नेज रातों को खाओ पियो यहाँ तक कि तुमको स्याही शब की धारी से सुबह की धारी नुमाया नजर आ जाए, तब ये सब काम छोड़कर रात तक अपना रोजा पूरा करो। और जब तुम मस्जिदों में एतकाफ पे हो में हो तो बीवियों से मुबाशरत ना करो, ये अल्लाह की बांधी हुई हदें हैं, इनके करीब ना फटकना। इस तरह अल्लाह अपने अहकाम लोगों के लिए बयान करते हैं, तवक्कु है कि वो गलत रवैये से बचेंगे। साथियों, मियां बीवी का रिश्ता और एक जो पहला माशरे का पहला यूनिट है, इसका भी इंशाल्लाह इस रिश्ते को, इस ताल्लुक को और ये किस तरह का होना चाहिए, ये कितना कितना खूबसूरत, जितना खूबसूरत होगा तो माशरा कितना खूबसूरत होगा, वो औलाद जो उस घर में परवरिश पाएगी जहां माँ बाप के बीच में खूबसूरत ताल्लुक होगा वो कैसी औलाद होगी, इसका भी इंशाल्लाह हम आगे जब यही टॉपिक आएगा तो हम इसको डिस्कस करेंगे। और तुम लोग ना तो आपस में एक दूसरे के माल नारवा तरीके से खाओ, ना हाकिमों के आगे इनको इस गर्ज से पेश करो कि तुम्हें दूसरों के माल का कोई हिस्सा कसदन जालमाना तरीके से खाने का मौका मिल जाए। नबी, लोग तुमसे चांद की घटती बढ़ती सूरतों के मुतालिक पूछते हैं, कहो ये लोगों के लिए तारीखों के तायुन की और हज की अलामतें हैं। नेज इनसे कहो ये कोई नेकी का काम नहीं कि तुम अपने घरों में पीछे की तरफ से दाखिल होते हो, नेकी तो असल में ये है कि आदमी अल्लाह की नाराजगी से बचे, लिहाजा तुम अपने घरों में दरवाजे से ही दाखिल हुआ करो। अलबत्ता अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह से डरते रहो और शायद कि तुम्हें फला नसीब हो। और तुम अल्लाह की राह में उन लोगों से लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, मगर ज्याती ना करो, अल्लाह ज्याती करने वालों को पसंद नहीं करता। उनसे लड़ो जहां भी तुम्हारा उनसे मुकाबला पेश आए और उन निकालो जहां से उन्होंने तुमको निकाला, इसलिए कि कत्ल अगरचे बुरा है मगर फितना इससे भी ज्यादा बुरा है। और मस्जिद हराम के करीब जब तक वो तुमसे ना लड़े तुम भी उनसे ना लड़ो, मगर जब वो लड़ने से ना चूके तो तुम भी बेतकल्लुफ उन्हें मारो, कैसे काफरों की यही सजा है। फिर अगर वो बाज आ जाए तो जान लो कि अल्लाह माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। तुम उनसे लड़ते रहो यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे और दीन अल्लाह के लिए हो जाए। फिर अगर वो बाज आ जाए तो समझ लो कि जालिमों के सिवा और किसी पर दस्त दराजी रवा नहीं, माह हराम का बदला माह हराम ही है और तुम हुरमतों की का लिहाज बराबरी के साथ करो। ऐ साथियों, अहले अरब में हजरत इब्राहिम के वक्त से ये कायदा चला आ रहा था कि ज़िलक़ादा, ज़िलहज और मुहर्रम के तीन महीने हज के लिए मुख्तस थे और रजब का महीना उम्रे के लिए खास किया गया था। इन चार महीनों में जंग और कत्ल गालतगरी जो थी ममनू थी, ताकि ज़ायरीन काबा अमन अमान के साथ अल्लाह के घर तक जाए और अपने घरों को वापिस आए। लिहाजा जो तुम पर दस्तबरदारी करे तुम भी उस पर इसी तरह दस्तदराजी करो। अलबत्ता अल्लाह से डरते रहो और अल्लाह जान रखो कि अल्लाह उन्हीं लोगों के साथ है जो उसकी हदूद तोड़ने से परहेज करते हैं। अल्लाह की राह में खर्च करो और अपने हाथों अपने आप को हलाकत में ना डालो। एहसान का तरीका इख्तियार करो कि अल्लाह मोहसिनों को पसंद करता है। अल्लाह की खुशनूदी के लिए जब हज और उम्रे की नियत करो तो इसे पूरा करो। अगर कहीं खिर जाओ तो जो कुर्बानी मयसर आए अल्लाह की जनाब में पेश करो और अपने सर न मूंडो जब तक के कुर्बानी अपनी जगह न पहुंच जाए। मगर जो शख्स मरीज हो या जिसके सर में कोई तकलीफ हो और इस बिना पर अपना सर मंडवा ले तो उसे चाहिए कि फिदिये के तौर पर रोजा रखे या सदका दे या कुर्बानी करे। फिर अगर तुम्हें अमन नसीब हो जाए और तुम हज से पहले मक्के पहुंच जाओ तो जो शख्स तुम में से हज का जमाना आने तक
उम्रे का फायदा उठाए वो हस्बे मकदूर कुर्बानी दे और कुर्बानी मैसर ना हो तो 3 रोजे हज के जमाने में और 7 घर पहुंचकर इस तरह पूरे 10 रोजे कर ले। ये रियायत उन लोगों के लिए है जिनके घर मस्जिद हराम के करीब ना हो। अल्लाह के इन अहकाम की खिलाफ वर्जी से बचो और खूब जान लो कि अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। साथ ही जब उम्रे या हज का इरादा हो तो उससे पहले जरूर इन अहकाम को तफसील के साथ, डिटेल के साथ और सोच समझ के पढ़ना और किसी से डिस्कस करना चाहिए, ताकि हम इतनी मेहनत करके, माल खर्च करके, घर बार छोड़ के जाएं और कोई ऐसा हमसे काम ना हो जाए अनजाने में जो फिदिया देने के बाइज हो या कबूल ही ना हो हमारी ये कुर्बानी। हज के महीने सबको मालूम है। जो शख्स इन मुकर्रा महीनों में हज की नियत करे उसे खबरदार रहना चाहिए कि हज के दौरान में उससे कोई शहवानी फेल, कोई बदफेली, कोई लड़ाई झगड़े की बात सरजद ना हो और जो नेक काम तुम करोगे वो अल्लाह के इल्म में होगा। सफर हज के लिए ज्यादा राह साथ ले जाओ और सबसे बेहतर ज्यादा राह तकवा का ज्यादा राह है। बस ऐश होशमंदो, मेरी नाफरमानी से परहेज करो। अगर हज के साथ साथ तुम अपने रब का फजल भी तराश करते जाओ तो इसमें कोई मुजायका नहीं। फिर जब तुम अरफात से चलो तो मशर हराम यानी मुज़दलफा के पास ठहर कर अल्लाह को याद करो और इस तरह याद करो जिसकी हिदायत उसने तुम्हें की है, वरना इससे पहले तो तुम लोग भटके हुए थे। फिर जहां से और सब लोग पलटते हैं वहीं से तुम भी पलटो और अल्लाह से माफी मांगो, यकीनन वो माफ करने वाला, रहम फरमाने वाला है। फिर जब तुम अपने हज के अरकान पूरे कर चुको तो जिस तरह पहले अपने आबाओ अजदाद का जिक्र करते थे इस तरह अल्लाह का जिक्र करो, बल्कि उससे भी बढ़कर। मगर अल्लाह को याद करने वालों में भी बहुत फर्क है। उनमें से कोई तो ऐसा है कि कहता है ए हमारे रब हमें दुनिया में ही सब कुछ दे दे और ऐसे लोगों के लिए आखरत में कोई हिस्सा नहीं, और कोई कहता है ऐ हमारे रब हमें दुनिया में भी भलाई दे और आखरत में भी भलाई दे, आग के अजाब से हमें बचा ले। ऐसे लोग अपनी कमाई के मुताबिक दोनों जगह हिस्सा पाएंगे और अल्लाह को हिसाब चुकाते कुछ देर नहीं लगती। गिनती के चंद रोज हैं जो तुम्हें अल्लाह की याद में बसर करने चाहिए। फिर जो कोई जल्दी करके 2-3 ही दिन में वापिस हो गया तो कोई हर्ज नहीं, और जो कुछ देर ठहर कर पलटा तो भी कोई हर्ज नहीं, बशर्ते के दिन उसने तकवा के साथ बसर किया। अल्लाह की नाफरमानी से बचो और खूब जान रखो कि एक रोज अल्लाह के हुजूर पेश होना है। साथियों, हज अल्लाह की ऐसी इबादत में से शामिल है जो जैसे नमाज है ना, वो हमें दिन में 5 वक्त अल्लाह के सामने हाजिरी देनी है। और नमाज में कुर्बानी बस यही है कि आपका पूरा जो जिंदगी का मामूलात जिंदगी है ना, वो इस घड़ी के मुताबिक चलें। आपने कहीं जाना है तो आप सोचें मैंने जोहर के वक्त निकलना, पढ़ के निकलना है और ऐसे आ जाना है कि असर में घर पढ़ूं, या फिर जैसे आप कहीं जा रहे हैं तो असर वहां पढ़ूं। यानी इंसान के जहन में बस नमाजों का जो निजामुल औकात है वो उसके जहन पे हावी रहे। रोजे हम घर में रखते हैं, कहीं सफर में हो तब भी हम रख लेते हैं, और उसमें ये होता है कि बहुत सी चीजों से बचना है, जाहिर है वो भी हमारे बहुत एक इम्तिहान होता है। सबर सबसे बड़ी जो उसकी होती है कि सबर करना होता है बहुत सी चीजों पे। हज एक ऐसी जकात है, वो साल में एक दफा है, और जकात सब पे फर्ज नहीं है। जकात साहिब इस्तेताअत पे, साहिब निसाब पे फर्ज है। कितने ही ऐसे लोग होंगे जो सालाना जकात की फिक्र से आजाद होंगे, जिनके पास उस निसाब के मुताबिक माल, जेवर, जायदाद होती होगी, वही उस पे अमल करते होंगे ना, उसका वो फर्ज अदा करते होंगे। इसी तरह हज एक ऐसी इबादत है, वो अल्लाह ताला ने वो भी साहिब इस्तेताअत पर फर्ज की है और जिंदगी में एक दफा फर्ज है। इसके अलावा कोई करना चाहे तो जाहिर है वो नफली फिर हज है, लेकिन एक दफा जिंदगी में फर्ज है। और हदीस है कि जो जिसके पास यानी हज के जराए हों और वो हज ना करे तो अल्लाह ताला को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो नसरानी हो के मरा या यहूदी या नसरानी हो के मरा। यानी इतनी बड़ी बात है कि जब हमारे पास वसाइल हो तो फिर हम और चीजों में ना पड़े कि गर्मी में है, सर्दी में है, बच्चा ये कर रहा है, फला ये काम है, ये हो जाए तो मैं करूंगी, वो काम हो जाए तो मैं करूंगी, ऐसे नहीं सोच होनी चाहिए हमारी। हज के लगवी मायने ज़ियारत का इरादा करने के हैं। हज को हज इसलिए कहा जाता है कि जो मुतय्यन महीने हैं उसमें इंसान जो है वो
अल्लाह ताला के घर की ज्यारत का इरादा करता है, मनासी के हज अदा करता है। हज हर बालिग साहिब इस्तेताअत मुसलमान पर जिंदगी में एक बार फर्ज किया गया है, और जो शख्स हज की ताकत यानी जिस्मानी और माली रखने के बावजूद हज नहीं करता, वो एक अजीम सादत से महरूम ही नहीं रहता बल्कि अपने मुसलमान होने को भी अमलन छुटलाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये मैंने पहले भी कहा, मैं एग्जैक्ट वर्ड्स यूज आपके सामने दोहराती हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ज़ादे राह और सवारी रखता हो जिससे बैतुल्लाह तक पहुंच सकता हो और फिर हज ना करे, तो उसका इस हालत में मरना यहूदी और नसरानी होकर मरने के यकसा है। गौर करने की बात है साथियों के हज की वो क्या अहमियत और खसूसियत है जिसकी बिना पर कसदन उसके इनकार को कुफर करार दिया गया, और एक तरफ ईमान और एहतसाब के साथ उसकी अदायगी को पिछले गुनाहों से पाक करार दिया गया ना। कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि उमरा गुनाहों को इस तरह साफ, हज और उमरा गुनाहों को इस तरह साफ कर देते हैं जिस तरह भट्टी लोहे सोने और चांदी के मैल और खोट को साफ कर देती। तो वो क्या चीज है? हज का ताल्लुक साथियों काबे से है जो जमीन पर अल्लाह का घर है, उम्मत मुस्लिमा और इंसानियत का मरकज और महबर है, और रब काबा से खसूसी नस्बत रखता है। हज की असल बैतुल्ला की जियारत और उसवा इब्राहिमी का तजर्बा और तजदीद है, और इस पूरे अमल में एक तरफ दावत इस्लामी के सारे तारीखी मराहिल से इंसान गुजर जाता है, तो दूसरी तरफ तमाम मखसूस इबादात की रूह और इनके खुलासे को भी इसमें समो दिया गया। इस तरह ये मरासब इबादत का एक मजमुआ है। काबा जो है वो बैतुल्ला ही नहीं, अल्लाह के साथ अल्लाह ताला के बरगुजीदा बंदे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंद हजरत इस्माइल की दावत हक, शान अतात और फिदाइयत और यकसुई और कुर्बानी के भी उसमें यादें उससे वाबस्ता हैं कि उन्होंने किस तरह क्या क्या कुर्बानी देकर अल्लाह का पैगाम पहुंचाया। हुक्म इलाही की तामील, दावत हक की तशरी तौजी, आका की मर्जी पर सब कुछ कुर्बान करना, ये वो रोशन मिसालें हैं जो हमें अस्वय इब्राहिमी से जोड़ती हैं। हज उस दावत और अजीमत की याद दहानी है और इसकी तैयारी की मश्क है। उसका मकसद ये है कि हम हजरत इब्राहिम के नमूने से फायदा यानी उससे मुस्तफीद हों और आइंदा की जिंदगी में हम उसी तरह का किरदार बनने की कोशिश करें। हज के मनासिक पे गौर करने से मालूम होता है कि घर बार का छोड़ देना, सफर की सऊबतें उठाना, रवायती लिबास तर्क करके एहराम के लिबास में आना, सफा तवाफ करना, सही करना, वकूफ अराफात करना, मुजदलफा में रात रुकना, मिना का कयाम, कुर्बानी, रमी, हलक, ये सब वो चीजें हैं जो एक ऐसी जिंदगी की तस्वीर हमारे सामने लाती हैं कि हमने ये सब कुछ करेंगे, ये सब कुछ सीखेंगे और आम जिंदगी में भी फिर हम इससे सबक हासिल करके हम अल्लाह ताला के लिए, हमारे लिए लिबास फिर अहम ना रहे, हमारे लिए सफर की सऊबतें ना रहे, हम घर की आसाइशों से भी खुद को जब मौका कोई जिंदगी में ऐसा आए तो हमारे लिए वो हमारी राह की रुकावट ना बने। हज पर गौर व फिक्र का एक पहलू ये भी है, इसकी जामियत है। हज में नमाज भी है, हज में रोजा नहीं है उस तरह, लेकिन रोजा जिस तरह, रोजे का मकसद बहुत सी चीजों से अपने जिस्म को बचाना, अपनी रूह को बचाना, तकवा का हुसूल है। रोजे की वो रूह इसमें है कि हम बहुत से ऐसे मामलात और ताल्लुकात से रुकते हैं, ख्वाहिश नफ्स कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं जिसकी अल्लाह ताला हमें हर साल प्रैक्टिस करवाते हैं। और ये वहदत इंसानियत की अलामत है कि एक जगह रंग, नस्ल, वतन, जबान, कौमियत, हर और समाजी जो तबकात हैं उससे माशी तवाफुत, हर फर्क खत्म होके एक अल्लाह के घर की ज्यारत और तवाफ के लिए हम एक जैसा लिबास पहन के उसके सामने हाजिर होते हैं। और हज के बाद जिंदगी में हमें यही सोचना है कि जब हम चंद दिनों के लिए लड़ाई झगड़े फोहश चीजों से और लोगों की खिदमत, यानी आप देखें हज का एक ये भी पहलू है कि आप लोगों की खिदमत करें, कि ना नमाजें कोई तवील नमाजें तो बल्कि मिला दी गई हैं,
तो जहां कोई आपको बूढ़ा नजर आए, कोई ऐसी खातून हो जिनकी जो मदद की जरूरत हो, तो उसकी असल रूह लोगों की खिदमत भी है। इस चीज के एहसास के साथ हम वापिस आए और हम मुख्तलिफ इंसान हो। हज करने जाएं तो फिर अपने गुनाह बख्शवा के, माफ करवा के वापिस आए। अच्छा साथी, हम दोबारा तर्जुमे पे वापस आते हैं। इंसानों में कोई तो ऐसा है जिसकी बातें दुनिया की जिंदगी में तुम्हें बहुत भली मालूम होती हैं, और अपनी नेक नियति पर वो बार बार अल्लाह को गवाह ठहराता है, मगर हकीकत में वो बदतरीन दुश्मने हक होता है। जब उसे इक्तदार हासिल हो जाता है तो जमीन में उसकी सारी दौड़ धूप इसलिए होती है कि फसाद फैलाए, खेतों को गालत करे और नस्ल इंसानी को तबाह करे। हालांकि जिसे वो गवाह बना रहा था वो तो फिसाद को, अल्लाह की कसम अगर खा रहा है तो वो तो फिसाद को हरगिज पसंद नहीं करता। जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह से डरो तो अपने वकार का ख्याल उनको गुनाह पर जमा देता है। ऐसे शख्स के लिए तो बस जहन्नुम ही काफी है और वो बहुत बुरा ठिकाना है। दूसरी तरफ इंसानों में से ही कोई ऐसा भी है जो रजाए इलाही की तलब में अपनी जान खपा देता है, और ऐसे बंदों पर अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है। ए ईमान वाले लाने वालों, तुम पूरे के पूरे इस्लाम में आ जाओ। उदखुलू फिस्सिल्मी काफ़तन, पूरे के पूरे, पिक एंड चूज नहीं करना, ये इजी है ये कर सकती हूँ, ये तो बहुत मुश्किल है, ये मैं कैसे कर सकती हूँ, या ये उस जमाने में हो जाता था, अपने मुल्कों में हो जाता है, यहां नहीं हो सकता, आज तो मेरे लिए इस पे बहुत करना मुश्किल है, मेरे तो हिम्मत ही नहीं है, मेरी हिम्मत नहीं है, मुश्किल है, जरूरत नहीं है। कितनी ही ऐसी तौजीहात हैं जो हम उन चीजों के लिए पेश करते हैं जिन जिन पर हमारा दिल, हमारा नफ्स हमें आमादा नहीं होता उन अहकाम पे अमल करने के लिए। और अल्लाह ताला कहते हैं पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। यहूदियों की भी तो यही सिर्फ थी, उन्होंने तहरीफात क्यों की, किताब को क्यों तब्दील किया, खुद को बदलने की बजाय किताब को बदल दिया, खुद बदलने की बजाय अंबिया के कैरेक्टर्स को बदल दिया, अंबिया की जो कसस थे उनमें ही वो रंगीनियां ले आए कि इनको फायदा पहुंचे। तो अल्लाह ताला कहते हैं पिक एंड चूज करने की तुम्हारे पास ये चॉइस नहीं है। जब दाखिल हो तो पूरे के दाखिल होने ना, दाखिल होने की चॉइस है, ये इख्तियार तुम्हें दे दिया है, तुम इस दावत को कबूल करते हो या नहीं, तुम्हारा क्या फैसला है, आखिरत की जिंदगी तुम्हें अजीज है कि नहीं, ये चॉइस है तुम्हारे पास। लेकिन वंस तुमने डिसाइड कर लिया कि तुम मुसलमान हो रहे हो, तस्लीम कर रहे हो और चीज को, अब तुम्हारे पास कोई इख्तियार नहीं, अब तो वही कुछ करना है जो अल्लाह और अल्लाह का रसूल फरमा रहे हैं। और शैतान की पैरवी ना करो कि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, जो साफ साफ हिदायत तुम्हारे पास आ चुकी है, अगर उनको पाने के बाद फिर तुमने लغزش खाई तो जान रखो कि अल्लाह सब पर गालिब और हकीम व दाना है, और इन सारी नसीहतों, इन हिदायतों के बाद भी लोग सीधे ना हो तो क्या वो इस बात के मुंतजिर हैं कि अल्लाह बादलों का चत्तर लगाए, फरिश्तों के परे साथ लिए, यानी खुद अल्लाह ताला खुद ही सामने आ जाए और आम मौजूद और फैसला कर डाले, और आखिरकार सारे मामला पेश तो अल्लाह ही के हजूर होने आने वाले हैं। यहाँ ऐसा ना भी हुआ तो एक दिन तो ऐसा ही होना है, हम अल्लाह हमारे पास ना आया तो अल्लाह के पास तो हमने एक दिन जाना है, जहां वो बैठा होगा, उसकी अदालत लगी होगी और हम सब उसके सामने हाजिर होंगे। बनी इसराइल से पूछो कैसी कैसी खुली निशानियां, कैसी खुली खुली निशानियां हमने उन्हें दिखाई। फिर ये भी उन्हीं से पूछ लो कि अल्लाह की नेमत पाने के बाद जो कौम उसको सकाफत में बदलती है, उसे अल्लाह कैसी सख्त सजा देता है। जिन लोगों ने कुफर की राह अख्तियार करी उनके लिए दुनिया की जिंदगी बड़ी महबूब दिल पसंद बना दी गई। ऐ लोगों, ईमान की राह अख्तियार करने वालों का मजाक उड़ाते हैं, ऐसे लोग ईमान की राह अख्तियार करने वालों का मजाक उड़ाते हैं, मगर कयामत के लोग, परहेजगार लोग ही उनके मुकाबले में आली मकाम पर होंगे। ये रहा दुनिया का रिस्क, तो अल्लाह को इख्तियार है जिसे चाहे बेहिसाब दे। इब्तिदा में सब लोग एक ही तरीके पर थे, फिर ये हालत बाकी ना रही और इख्तिलाफात रूनुमा हुए, तब अल्लाह ने नबी भेजे जो रास्त रवि पर बशारत देने वाले और कजरवी के नताइज से डराने वाले थे। उनके साथ किताबें बरहक नाजिल की ताकि हक के बारे में लोगों के दरमियान जो इख्तिलाफात रूनुमा हो गए थे उनका फैसला करे। उन इख्तिलाफात के रूनुमा होने की वजह ये ना थी कि इब्तिदा में लोगों को हक बताया नहीं गया था, नहीं, इख्तिलाफ उन लोगों ने किया जिन्हें हक का इल्म दिया जा चुका था। इल्म मिल गया, पता चल गया क्या सही और क्या गलत,
फिर लोगों ने इख्तिलाफ किया, उन्होंने रोशन हिदायत पा लेने के बाद महज इसलिए हक को छोड़कर मुख्तलिफ तरीके निकाले कि वो आपस में ज्यादती करना चाहते थे। पर जो लोग अम्बिया पर ईमान ले आए उन्हें अल्लाह ने अपने इज़्ज़त से उस हक का रास्ता दिखा दिया जिसमें लोगों ने इख्तिलाफ किया था। अल्लाह जिसे चाहता है राह रास्त दिखा देता है। फिर क्या तुम लोगों ने ये समझ रखा है कि यूं ही जन्नत का दाखिला तुम्हें मिल जाएगा, हालांकि अभी तुम पर वो सब कुछ नहीं गुजरा जो तुमसे पहले ईमान लाने वालों पर गुजर चुका है। उन पर सख्तियां गुजरी, मुसीबतें आईं, हल्ला मारे गए, हत्ता के वक्त का रसूल और उसके साथी चीख उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। मता नसरुल्लाह, उस वक्त उन्हें तसल्ली दी गई, हाँ अल्लाह की मदद करीब है। लोग पूछते हैं हम क्या खर्च करें, जवाब दो कि जो माल भी तुम खर्च करो अपने वालदेन पर, रिश्तेदारों पर, यतीमों और मस्कीनों और मुसाफिरों पर खर्च करो, और जो भलाई भी तुम करोगे अल्लाह इससे बाखबर होगा। तुम्हें जंग का हुक्म दिया गया और तुम्हें नागवार गुजरा है, हो सकता है एक चीज तुम्हें नागवार हो और वही तुम्हारे लिए बेहतर हो सकता है एक चीज तुम्हें पसंद हो और वही तुम्हारे लिए बुरी हो, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। लोग पूछते हैं माहे हराम में लड़ना कैसा है, कहो इसमें लड़ना बहुत बुरा है, मगर राह खुदा से लोगों को रोकना और अल्लाह से कुफर करना और मस्जिद हराम का रास्ता खुदा परस्तों पर बंद करना और हरम के रहने वालों को वहां से निकालना अल्लाह के नजदीक इससे भी ज्यादा बुरा है और फितना खून रेजी से शदीद तर है। ये एक वाक्य के मुतालिक है, जब 6 हिजरी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 आदमियों का एक दस्ता नखला की तरफ भेजा जो मक्के और ताइफ के दरमियान एक मकाम है, और उसे हिदायत फरमा दी थी कि कुरैश की नखलो हरकत और उनके आइंदा इरादों के मुतालिक मालूमात हासिल करें। जंग की कोई इजाजत आपने नहीं दी थी, लेकिन इन लोगों को रास्ते में कुरैश का एक छोटा सा तिजारती काफिला मिला, उन्होंने इस पे हमला करके एक आदमी को कत्ल कर दिया और बाकी लोगों को उनके माल समेत गिरफ्तार करके मदीना ले आई। ये कार्रवाई ऐसे वक्त में हुई जब रजब खत्म और शाबान शुरू हो रहा था, और ये अमर मुश्तबा था कि आया हमला रजब में हुआ क्योंकि रजब हराम महीनों में से था या शाबान में, लेकिन कुरैश ने और उनसे दरपर्दा मिले हुए मदीने के यहूदियों और मुनाफिकीन ने मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने के लिए इस वाक्य को खूब शोहरत दी और सख्त एतराजात शुरू कर दिए कि ये लोग चले बड़े अल्लाह वाले बनके, और हाल ये कि माह हराम तक में खून रेजी सर नहीं चूकते। इस पर अल्लाह ताला ने इन चीजों को इन आयात को नाजिल किया। वो तो तुमसे लड़े ही जाएंगे, हत्ता कि अगर उनका बस चले तो तुम्हारे दीन से तुम्हें फेर लिए जाए। खूब जान समझ रखो, जान लो कि तुम में से जो कोई अपने दीन से फिरेगा और कुफर की हालत में जान देगा उसके अमाल दुनिया और आखरत दोनों में जाया हो जाएंगे। ऐसे सब लोग जहन्नुमी हैं और हमेशा जहन्नुम में ही रहेंगे। बखिलाफ इसके जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने खुदा की राह में अपना घर बार छोड़ा और जिहाद किया, वो रहमत इलाही के जायज उम्मीदवार हैं और अल्लाह इनकी लग्जिशों को माफ फरमाने वाला है और अपनी रहमतों से इन्हें नवाजने वाला है। पूछते हैं शराब और जुए का क्या हुक्म है, कौन दोनों चीजों में बड़ी खराबी है, अगरचे इनमें लोगों के लिए कुछ मुनाफे भी हैं मगर इनका गुनाह इनके वादे से बहुत बढ़कर है। ये शराब और जुए के मुतालिक पहला हुक्म था, उसके बाद मजीद काम आए और फिर ये हराम करार दे दिया गया। और जहां तक मुनाफे की बात है, जैसे उस वक्त था, अब ये होता है कि बाज शख्स के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता तो एक दो घूंट लिए तो कॉन्फिडेंस आ गया। अल्लाह ताला ने क्योंकि इसको हराम ही करना था, लेकिन उस दौर में वो लोग अरब जो थे वो कहते थे पीने की चीज तो शराब ही है, पानी तो नहाने की हाथ धोने की इस तरह की चीज है, पीते वो इस हद तक वो शराब नोशी के आदि थे, तो आहिस्ता आहिस्ता उनको इससे दूर करना था। पहले दिल में ये एहसास डाला गया कि खराब है, और कितने ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब थे जिन्होंने इस हुक्म पर ही शराब नोशी तर्क कर दी थी, जो पीते थे बहुत से ऐसे थे जिन्होंने कभी नहीं पी। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में कि उन्होंने कभी शराब नहीं पीना, और भी ऐसे असहाब होंगे तो जो नहीं पीते थे उनके लिए तो हुक्म नहीं था इसमें, उनको तो वैसे ही अमल कर रहे थे, जो पीते थे वो इस पहले हुक्म पर ही रुक गए थे।
पूछते हैं कि हम राह खुदा में क्या खर्च करें, कहो जो कुछ तुम्हारी जरूरत से जायद हो। इस तरह अल्लाह तुम्हारे लिए साफ साफ अहकाम बयान करता है, शायद कि तुम दुनिया और आखरत दोनों की फिक्र करो। यानी पहला हुक्म यह था, अपनी जरूरियात पूरी करो, जो उससे जायद हो वो अल्लाह की राह में खर्च करो। पूछते हैं यतीमों के साथ क्या मामला किया जाए, कहो जिस तर्ज अमल में उनके लिए भलाई हो वही इख्तियार करना बेहतर है। अगर तुम अपना और उनका खर्च और रहना सहना मुश्तरक रखो तो इसमें कोई मुजायका नहीं, आखिर वो तुम्हारे भाई बंद ही तो हैं। बुराई करने वाले और भलाई करने वाले दोनों का हाल अल्लाह पर रोशन है, अल्लाह चाहता तो इनके मामले में तुम पर सख्ती करता, मगर वो साहिब इख्तियार होने के साथ साथ साहिब हिकमत भी है। ये मुख्तलिफ सवालात हैं जो लोगों के जहनों में उस वक्त आते थे और वही का सिलसिला जारी था, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहकामात नाजिल होते जाते थे और वो आगे उनको बयान करते जाते थे। कुछ ऐसे अहकामात हैं जो इस सूरत में नाजिल हुए और वो ही आखिरी अहकामात थे, जैसे रोजे के तमाम जो अहकामात हैं वो इस सूरत में एक ही जगह नाजिल हो गए, रोजों के मुताबिक कोई और हुक्म कहीं और नाजिल नहीं हुआ। हज की बहुत सी चीजें इसी सूरत में नाजिल हो गई, एक जगह ही जमा है, लेकिन और जगह भी हज के बारे में अहकामात हैं। शराब नोशी यहाँ पे आगाज किया गया, आगाज यानी वो आयत रखी गई जो शुरू में आई और फिर आगे उसकी हुरमत तक वाली आयत जो है वो आगे हैं। इस तरह अल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता इंसान की नफ्सियात को मद्देनजर रख के उसके किस तरह वो चीजों को ले सकता है, किस हद तक ले सकता है, आहिस्ता आहिस्ता करके वो उस वहां तक लेके गए जहां तक फिर अल्लाह ताला ने, जाहिर अल्लाह के इरादे में अल्लाह के जो दीन का एक अल्लाह ताला जिस तरह मुसलमानों को मोमिनों को चाहता था दीन पे अमल करना, वो तो अल्लाह ताला के सामने शुरू से वाज़े थी चीज, लेकिन इंसानों के लिए वो उनका इम्तिहान बनते गए और आहिस्ता आहिस्ता वो फाइनल चीज पे अल्लाह ताला आए। यही चीज साथियों में जब हम दावत करते हैं तो हमें मद्देनजर रखनी चाहिए, जब हम दीन का कोई हुक्म पहचान पहुंचाना चाहते हैं तो इसी तरह शुरू करें जैसे मैंने जब वो बशारत वाली की थी कि इंसानों को होप दें। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरतीब मुसहफ के मुताबिक पहली दफा जब अल्लाह ताला ने उनसे मुखातिब हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो कहा कि बशरुल मोमिनीन, कि आप मोमिनीन को बशारत दे दें, उनको खुशखबरी दें, होप दें। इसी तरह जब हम भी लोगों तक दीन का कोई भी हुक्म पहुंचाएं, मैं किसी को देख रही हूं कि वो शराब पी रहा है तो मैं उसको फौरन आहिस्ता आहिस्ता कि देखें कम करें, कोई सिगरेट नोशी कर रहा है चलें वो तो हमारा अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ना हमारे इर्द गिर्द कोई हम ना ऐसे सर्कल्स में मूव करते हैं जहां शराब नोशी हो रही हो, लेकिन कोई सिगरेट नोशी कर रहा है, कोई किसी और के तरह के नशे में मुबतला है, तो हम उनको आहिस्ता आहिस्ता ही चीज तक ला सकते हैं, आखिरी हुक्म उन तक पहुंचा के। जाहिर आखिरी हुक्म ये तो कहेंगे कि ये चीज हराम है, लेकिन उस शख्स के लिए, उस शख्स का निकलना, किसी भी शख्स का किसी बुराई से निकलना ग्रेजुअल होता है, आहिस्ता आहिस्ता होता है। इसी तरह हम किसी को पर्दे का हुक्म दें, कोई स्लीवलेस पहने हुए खातून हमारे सामने और अब हम उन्हें कहें कि चेहरे का नकाब करें, तो जाहिर वो फिर हमारी बात ही नहीं सुनेंगी। हम पहले उनकी आस्तीनें पूरी करें, फिर उनको दुपट्टे पे लाएं, फिर कहें कि ये बाल भी सर भी छुपाने का हुक्म है, फिर उसके ऊपर एक चादर लेके आए। ये चीजें तदरीजन हो तो इंसान कबूल करता है, ये नहीं कि आज क्योंकि हमारे सामने पूरी किताब है तो भाई हम तो अब इसी तरह हुक्म नाफिज करेंगे जिस तरह कि इसमें जो हलाल है और हराम है, और बस ठक से हमने किसी को दावत देनी है तो वहीं से शुरू करना है जो आखिरी हुक्म है। हर इंसान को हमने इसी तरह देखना और लेना है कि वो समझ ले कि वो इस्लाम से पहले का ही शख्स है और वो तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज अपने अंदर तब्दीली ला सकता है, ऑल ऑफ अ सडन या अचानक कोई तब्दील नहीं हो सकता। वो तब्दीली फिर अंदर की तब्दीली नहीं होती, हो सकता हमारे हुक्म से किसी से डर के जान छुड़ाने के लिए कोई चीज फर्द फौरन उस पर अमल करे, लेकिन अंदर से ना उसको हिकमत उसकी समझ आएगी, ना उसको उसकी वजह इल्लत समझ आएगी, बस वो कहेगा चलो जान छुड़ाओ और मान लो।
अरबों का के अंदर ये चीज थी। आप देखें, उन्होंने हुजूर सल्लम की मौजूदगी, हुजूर सल्लम के किरदार को जान, हम तो आज जिनको दावत देते हैं वो हमारे भी किरदारों को जानते हैं कि ये खुद कैसे हैं। कोई एक जगह कोई हमारी स्ट्रेंथ होगी, कोई मजबूती होगी किरदार की, तो कितनी जगह तो हमारी किरदार की वीकनेसेस और कमियां कमजोरियां हैं। तो हुजूर सल्लम की शख्सियत को वो जानते थे, वो उसी माशरे के थे, वो उनके किरदार की मजबूती को जानते थे। इसके बावजूद कितने लोगों ने लड़ाई लड़ी, इनकार किया, क्योंकि वो सोच समझ के ईमान लाना चाहते थे। मेरे वालिद साहब कभी कहते थे कि अगर हुजूर सल्लम के सामने पाकिस्तानी कौम होती, खैर जार हम भी सब ऐसे नहीं है लेकिन अक्सरियत उनमें ऐसी है कि वो अगले दिन सबने कलमा पढ़ा होता। वो कहते कलमा पढ़ो, ये बार बार कह रहे हैं, बार बार आते हैं, हमें ये दावत देते हैं, जान छुड़ाओ, कलमा पढ़ो, करना तो हमने वही है जो हमने करना है। अरब कौम का ये मिजाज नहीं था, वो लड़े झगड़े, फिर जो ईमान लाते थे वो सोच समझ के ईमान लाते थे। उन्हें पता होता था कि इस ईमान लाने का क्या मतलब है, हम किस चीज से अपने आप को हटा के किस चीज की तरफ जा रहे हैं। तो इसी तरह हम भी तदरीजन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर आहिस्ता आहिस्ता ईमान जो लाए उनकी भी तरबियत तस्किया उनकी किरदार साजी आहिस्ता आहिस्ता होती रही। अच्छा जी, तो मुशरिक और को दोबारा तर्जुमे पे आते हैं, तो मुशरिक औरतों से हरगिज निकाह ना करना जब तक कि वो ईमान ना ले आए। एक मोमिन लौंडी मुशरिक शरीफ दादी से बेहतर है अगरचे वो तुम्हें बहुत पसंद हो, और अपनी औरतों के निकाह मुशरिक मर्दों से कभी ना करना जब तक वो ईमान ना ले आए। एक मोमिन गुलाम मुशरिक शरीफ से बेहतर है अगरचे वो तुम्हें बहुत पसंद हो। ये लोग तुम्हें आग की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह अपने इज़्ज़त से तुम्हें जन्नत और मगफिरत की तरफ बुलाता है, और वो अपने अहकाम वाजे तौर पर लोगों के सामने बयान करते हैं। तवक्को है कि वो सबक लेंगे और नसीहत कबूल करेंगे। पूछते हैं हैज का क्या हुक्म है, कहो वो गंदगी की हालत है, इसमें औरतों से अलग रहो, उनके करीब ना जाओ जब तक कि वो पाक साफ ना हो जाए, जब वो पाक हो जाए तो उनके पास जाओ उस तरह जैसे कि अल्लाह ने तुमको हुक्म दिया है। अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो बदी से बाज रहें और पाकीजगी इख्तियार करें। तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, तुम्हें इख्तियार है जिस तरह चाहो अपनी खेती में जाओ, मगर अपने मुस्तकबिल की फिक्र करो, अल्लाह की नाराजगी से बचो। यानी अपनी नस्ल बरकरार रखने की भी कोशिश करो और अपनी नस्ल को भी ऐसा तैयार करके जाओ कि वो आगे, यानी तुमने भी दीन का काम करना है और वो भी दीन के काम करने के लिए तैयार रहें। खूब जान लो कि तुम्हें एक दिन उससे मिलना है, और ऐ नबी जो तुम्हारी हिदायत को मान ले उन्हें फलाह वो सआदत और खुशखबरी दे दो। साथियों, हमारा जैसे आपको पता है कि इसका टॉपिक ही ये है कि जाती इनफरादी निजात और इज्तिमाई फलाह के लिए सीरत से रहनुमाई। तो हमें हर उस लफ्ज पे कुरान के गौर करना चाहिए जहां फलाह और निजात का लफ्ज आए, कि उससे पहले कि किस चीज का किस क्या हुक्म क्या है जिसके बाद फलाह की बशारत दी गई है, क्या हुक्म है निजात से पहले का। ना हमें उन चीजों को जरूर कहीं नोट करना चाहिए, लिखना चाहिए, उन पे गौर फिक्र करना चाहिए। और जरूर हमें साथियों, दौरे कुरान में ना वक्त की बड़ी पाबंदी होती है, आपके पास 2 सवा 2 घंटे होते हैं, उसमें आपने बाज जगह आगे, जैसे अब हम तीसरा सिपारा जब शुरू करेंगे, सॉरी सूरह आल इमरान शुरू करेंगे, तो उसमें गजवाए ओहद का जिक्र आएगा और उसमें आपको तारीख बतानी होगी बनी इसराइल के भी वाकयात। यहाँ तो मैंने नहीं तारीख उतनी बताई, लेकिन आगे जब सूरतें आएंगी उसमें तारीखी वाकयात बताने होंगे, इसमें रुकना होता है। तो सीरत के हम सीरत तो खुद एक ऐसा दरिया है, एक ऐसा समंदर है कि जिस इंसान इसमें उतरे तो उतरता ही चला जाता है, और उसको अपनी बेहतरी के लिए और फलाह के लिए हर हर सीरत का हर सफा, सीरत का हर पहलू उसके लिए रहनुमाई का बाइस होता है। तो जैसे मैंने कहा, कुरान से भी हमें जाती ताल्लुक बनाना है। एक दफा दौरे कुरान से नहीं गुजरना कि आपको सब चीजें, बहुत सी बातें तो आपको समझ ही नहीं आएंगी, मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर रही, ये आपका एक जाती ताल्लुक हो।
आप खुद तफसीर की किताबें लेके देखें कि अब जैसे हज जो करने जाए वो इस दौरे कुरान से उसको क्या समझ आएगा, कुछ इतना नहीं समझ आएगा। वो सारे अहकाम तो बैठ के समझने होंगे, देखने होंगे। इसी तरह जकात के मसारिफ जो आएंगे आगे कि किस तरह और क्या, ये दौरे कुरान में नहीं समझ आएंगे। सिर्फ ये आएगा कि जकात देनी है, हज करना है, नमाज पढ़नी है। ये चीजें इनफरादी तौर पर तस्किए और तरबियत का जरिया होती हैं, पॉइंट्स होते हैं, और हमें जहां जहां और जब मौका मिले उससे गुजरें और सीरत से जरूर गुजरें। साथियों, मोहसिन इंसानियत एक बहुत खूबसूरत किताब है, उससे जरूर गुजरने की कोशिश करें। अर रहीक अल मख्तूम बहुत अच्छी किताब है, उससे गुजरने की कोशिश करें। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छी किताब है, और जो आपको अवेलेबल हो। सीरत तो जब कोई चीज अच्छी होती है ना, वो किसी ने भी लिखी होती है, और अगर वो हकाइक उसमें बयान किए गए हैं, वो जिसकी भी लिखी किताब हो और जहां से भी आपको मयसर हो, जरूर सीरत से गुजरने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह के नाम को ऐसी कस्में खाने के लिए इस्तेमाल ना करो जिनसे मकसूद नेकी और तकवा। हम दोबारा तर्जुमे पे आ गए हैं। नेकी, अल्लाह के नाम को ऐसी कस्में खाने के लिए इस्तेमाल ना करो जिनसे मकसूद नेकी और तकवा और बंदगाने खुदा की भलाई के कामों से बाज रहना हो। अल्लाह तुम्हारी सारी बातें सुन रहा है और वो सब कुछ जानता है। जो बेमायनी कस्में तुम बिला इरादा खा लिया करते हो, उन पर अल्लाह गिरफ्त नहीं करता, मगर जो कस्में तुम सच्चे दिल से खाते हो, उनकी बाज पुरस वो जरूर करेगा। अल्लाह बहुत दरगुजर करने वाला और बुर्दबार है। जो लोग अपनी औरतों से ताल्लुक ना रखने की कसम खा बैठते हैं, उनके लिए 4 महीने की मोहलत है। अगर उन्हें रजू कर लिया तो अल्लाह माफ करने वाला और रहीम है, और अगर उन्हें तलाक ही की ठान ली हो तो जाने रहें कि अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है। साथियों, इसको इस्तिलाही शरह में इला कहते हैं। मियाँ बीबी के दरमियान ताल्लुकात हमें हमेशा खुशगवार तो नहीं रह सकते, बिगाड़ के असबाब पैदा होते रहते हैं, लेकिन ऐसे बिगाड़ को खुदा की शरीयत पसंद नहीं करती कि दोनों एक दूसरे के साथ कानूनी तौर पर रिश्ते दबाज में बंधे भी रहें, लेकिन अमलन एक दूसरे से इस तरह ला ताल्लुक रहें कि गोया मियाँ बीबी नहीं। ऐसे बिगाड़ के लिए अल्लाह ताला ने 4 महीने की मोहलत मुकर्रर कर दी कि या तो इस दौरान अपने ताल्लुकात दुरुस्त कर लो, वरना फिर इस ताल्लुक को तोड़ दो, ताकि दोनों एक दूसरे से आजाद होकर जिस तरह निभा कर सकें उसके साथ निकाह कर लें। जिन औरतों को तलाक दी गई हो, वो 3 मरतबा अयाम माहवारी माहवारी आने तक अपने आप को रोके रखे, और उनके लिए जायज नहीं कि अल्लाह ने उनके रहम में जो कुछ खल्क फरमाया उसे छुपाएं। उन्हें उन्हें हरगिज ऐसा ना करना चाहिए अगर वो अल्लाह और आखिरत रोजे आखिर पर ईमान रखती हैं। उनके शौहर ताल्लुकात दुरुस्त करने के लिए आमादा हो तो वो इस इद्दत के दौरान में उन्हें फिर अपनी जौजियत में ले लेने के हकदार हैं। ये हुक्म सिर्फ उस सूरत में है कि जब शौहर ने औरत को 1 या 2 तलाकें दी हों। इस सूरत में तलाक रजई होती है और इद्दत के दौरान में शौहर रुजू कर सकता है। औरतों के लिए भी मारूफ तरीके पर वैसे ही हुकूक हैं जैसे मर्दों के हुकूक उन पर हैं। अलबत्ता मर्दों को उन पर एक दर्जा हासिल है, और ये और सब पर अल्लाह गालिब इख्तदार रखने वाला और हकीम व दाना मौजूद है। तलाक 2 बार है, फिर या तो सीधी तरह औरत को रोक लिया जाए या भले तरीके से उसको रुख्सत कर दिया जाए। यानी एक मर्द एक रिश्ता निकाह में अपनी बीवी पर हद से हद 2 ही मर्तबा तलाक रजई का हक इस्तेमाल कर सकता है। जो शख्स अपनी मनकूहा को 2 मर्तबा तलाक दे दे और उससे रजू कर चुका हो, अब अपनी उम्र में पूरी जिंदगी में जब वो तीसरी बार उसको तलाक देगा, तब ये औरत उस पर मुस्तकिल तौर पर हराम हो जाएगी। और रुख्सत करते हुए ऐसे करना तुम्हारे लिए जायज नहीं कि जो कुछ तुम उन्हें दे चुके हो इनमें से कुछ वापस ले लो। अलबत्ता ये सूरत मुस्तस्ना है कि ज़ौजैन अल्लाह को अल्लाह की हुदूद पर कायम ना रह सकने का अंदेशा हो। ऐसी सूरत में अगर तुम्हें ये खौफ हो कि वो दोनों हुदूद इलाही पे कायम ना रहेंगे, तो उन दोनों के दरमियान ये मामला हो जाने में मज़ायका नहीं कि औरत अपने शौहर को कुछ मुआवजा देकर अलहदी इख्तियार कर ले, यानी खुला ले ले। खुला में औरत जो है वो अपना मेहर वापस करती है, अब बाज़ औक़ात कुछ माल भी दे सकती है।
ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हुदूद है, इनसे तजावुज ना करो, और जो लोग हुदूद इलाही से तजावुज करें वही जालिम है। अगर दो बार तलाक देने के बाद शौहर ने औरत को तीसरी बार तलाक दे दी तो औरत फिर उसके लिए हलाल ना होगी, इल्ला ये कि उसका निकाह किसी दूसरे शख्स से हो और वो उसे तलाक दे दे। तब अगर पहला शौहर और ये दोनों औरतें और ये औरत दोनों ख्याल करें कि वो हुदूद इलाही पे कायम रहेंगे तो उनके लिए एक दूसरे की तरफ रुजू करने में कोई मुजायका नहीं। अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं जिन्हें वो उनके उन लोगों को हिदायत के लिए वाजे कर रहा है जो इसकी हुदूद में तोड़ने का अंजाम जानते हैं। साथियों, इसमें हमारे माशरों में जो हलाला का एक कॉन्सेप्ट है कि किसी से निकाह कर लो, और सोच समझ के बाज़ औक़ात होता है कि तलाक हो गई है, बच्चे हैं, घर टूट गया है, अब क्या किया जाए, चलें फिर लड़की का आप कहीं और निकाह कर देते हैं, औरत का कहीं और निकाह करते हैं, और फिर उसके बाद वो औरत दोबारा कर लेगी। इस तरह ये चीज नाजायज है, हराम है। ये एक यानी फितरी तौर पे होगा कि औरत ने किसी से निकाह किया, कोई दूसरी शादी की, फिर वो शख्स उसका या तो वो दोबारा बेवा हो गई या उस शख्स ने उसको तलाक दे दी। अब वो मर्द चाहे और औरत चाहे तो ये दोबारा आपस में शादी कर सकते हैं, प्लानिंग के साथ ये नहीं किया जा सकता, ये बहुत बड़ा गुनाह है। ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं और हदों को तोड़ने से बचना चाहिए। और जब तुम औरतों को तलाक दे दो और उनकी इद्दत पूरी होने को आ जाए तो या तो भले तरीके से उन्हें रोक लो या भले तरीके से रुखसत कर दो। महज सताने की खातिर उन्हें ना रोके रखना कि ये ज्यादती होगी, और जो कोई ऐसा करेगा वो दर हकीकत आप अपने ऊपर ही जुल्म करेगा। अल्लाह की आयात को खेल ना बनाओ, भूल ना जाओ कि अल्लाह ने किस नेमत उज़्मा से तुम्हें सरफराज किया है। वो तुम्हें नसीहत करता है कि जो किताब और हिकमत उसने तुम पर नाजिल किया उसका एहतराम मलहूज रखो। अल्लाह से डरो और खूब जान लो कि अल्लाह को हर बात की खबर है। जब तुम औरतों को तलाक दे चुको और वो अपनी इद्दत पूरी कर लें तो फिर इसमें माने ना हो कि वो अपने जेर तजवीज शौहरों से निकाह कर लें जबकि वो मारूफ तरीके से बहम मुनाकहत पर राजी हों। तुम्हें नसीहत की जाती है ऐसी हरकत हरगिज ना करना। अगर तुम अल्लाह और रोजे आखिर पर ईमान लाने वाले, तुम्हारे लिए शाइस्ता पाकीजा तरीका यही है कि इससे बाज रहो, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। जो बाप चाहते हैं उनकी औलाद पूरी मुद्दत रजात तक दूध पिए तो माएं अपने बच्चों को कामिल 2 साल दूध पिलाएं। ये सूरत का हुक्म है जब जौजैन एक दूसरे से अलहदा हो चुके, ख्वाह तलाक के जरिए या खुला के जरिए, तो और औरत की गोद में दूध पीता बच्चा, वरना तो औरत जाहिर है नेचुरली वो औरत तो पिलाती ही अपनी औलाद को माँ। इस सूरत में बच्चे के बाप को मारूफ तरीके से उन्हें खाना कपड़ा देना होगा, मगर किसी पर उसकी वसत से बढ़कर बार ना डालना चाहिए। ना तो माँ इस वजह से तकलीफ में, माँ को इस वजह से तकलीफ में डाला जाए कि बच्चा उसका है, और ना बाप को इस वजह से तंग किया जाए कि बच्चा उसका है। दूध पिलाने वाली का ये हक जैसा कि बच्चे के बाप पर है वैसे ही उसके वारिस पर भी है। यानी तलाक हो चुकी या खुला हो चुकी औरत अब कहीं और रह रही है और बच्चा है उसके, दूध पीता बच्चा है उसके गोद में, तो फिर ये उसका बच्चे नान नुफका यानी जो नुफका है जो पैसा है वो शोहर और उसके खानदान वालों पर लाजिम है कि औरत को दे। दूध पिलाने वाली का यह हक जैसा बाप के बाप पर है वैसे उसके वारिस पे है, लेकिन अगर फरीकैन बाहमी रजामंदी और मशवरे से दूध छुड़ाना चाहें तो ऐसा करने में कोई मजायका नहीं। अगर तुम्हारा ख्याल हो कि अपनी औलाद को किसी गैर और से दूध पिलवाने का हो तो कोई हर्ज नहीं, बशर्ते कि उसका जो कुछ मुआवजा तय करो वो मारूफ तरीके से अदा करो। अल्लाह से डरो और जान रखो कि जो कुछ तुम करते हो ये सब अल्लाह की नजर में। तुम्हें से जो लोग मर जाएं उनके पीछे अगर उनकी बीवियां जिंदा हों तो अपने आप को 4 महीने 10 दिन रोके रहें, फिर जब उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो उन्हें इख्तियार है कि अपनी जात के मामले में मारूफ तरीके से जो चाहें करें, तुम पर इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं, अल्लाह तुम सबके अमाल से बाखबर है। जमाना इद्दत में ख्वाह तुम इन बेवा औरतों के साथ मंगनी का इरादा इशारे कनाए में जाहिर कर दो, ख्वाह दिल में छुपाए रखो, दोनों सूरतों में कोई मुजायका नहीं। अल्लाह जानता है कि उनका ख्याल तो तुम्हारे दिल में आएगा ही, मगर देखो खुफिया है तो पैमान ना करना। अगर कोई बात करनी है तो मारूफ तरीके से करो और अक्दे निकाह बांधने का फैसला उस वक्त तक ना करो जब तक इद्दत पूरी ना हो जाए। यानी कोई औरत है जिसकी तलाक हो गई, बेवा हो गई, किसी के दिल में उसका ख्याल आया, ख्याल कर लेने में, किसी तक बात पहुंचा देने में कि मैं चाहता हूं कि इन खातून से शादी करूं, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन एक तो ना आपस में मिलना है, बातचीत करनी, आपस में ही वादे वईद हो गए, ये हराम है। और निकाह तब होगा जब औरत की इद्दत पूरी हो जाएगी।
खूब समझ लो कि अल्लाह तुम्हारे दिलों का हाल तक जानता है, लिहाजा उससे डरो, और ये भी जान लो कि अल्लाह बुर्दबार है, छोटी छोटी बातों से दरगुजर फरमाता है। तुम पर कुछ गुनाह नहीं अगर अपनी औरतों को तलाक दे दो कबल इसके कि हाथ लगाने की नौबत आए या मेहर मुकर्रर हो। इस सूरत में इन्हें कुछ ना कुछ तो देना जरूर चाहिए। खुशहाल आदमी अपनी मुख्तरत के मुताबिक और गरीब आदमी अपनी ताकत के मुताबिक मारूफ तरीके से दे, ये हक है नेक आदमियों पर। अगर तुमने हाथ लगाने से पहले तलाक दी हो और मेहर मुकर्रर किया जा चुका हो तो इस सूरत में निस्फ मेहर देना होगा। और ये और बात है कि औरत नरमी बरते और मेहर ना ले, या वो मर्द जिसके इख्तियार में उकदे निकाह है वो नरमी से काम ले और पूरा मेहर दे दे, और तुम यानी मर्द नरमी से काम लो तो ये तकवे से ज्यादा मुनासिबत रखता है। साथियों देखिये तकवा का लफ्ज ना आता है जहां कोई हमारे मामलात में हमारे जज्बात ख्यालात नफ्स की बात आती है, अल्लाह तकवा का कहता है कि अल्लाह की हाजिरी का एहसास हो, अल्लाह की मौजूदगी का एहसास हो। तुम्हें पता हो कि ये जो मैं मामला कर रहा हूँ तो बस एक कमरे में कर रहा हूँ, एक घर में कर रहा हूँ, एक फैमिली में कर रहा हूँ और बस ठीक है छुपा दूंगा, लोग भूल जाएंगे। ये याद रखें कि अल्लाह ताला एक एक चीज हमारी अल्लाह ताला के पास रिकॉर्ड हो रही है, एक एक चीज का हमें जवाब देना है। अल्लाह ताला की मौजूदगी का ये एहसास जिसके दिल में जितना होगा उतना ही वो हर तरह के मामले में एक बेहतरीन इंसान होगा। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि रमजान में हम कॉन्शियसली शौरी तौर पर अपने अंदर तकवा पैदा करने की कोशिश करें। अपनी नमाजों की निगहदाश्त करो, खुसूसन ऐसी नमाज की जो महासिन सलात की जामे हो, अल्लाह के आगे इस तरह खड़े हो जैसे फरमाबरदार गुलाम खड़े होते हैं। बदअमनी की हालत हो, ख्वाह पैदल हो ख्वाह सवार, जिस तरह मुमकिन हो नमाज पढ़ो, और जब अमन मैसर आ जाए तो अल्लाह को उस तरीके से याद करो जिस तरह उसने तुम्हें सिखा दिया, जिससे तुम वाकिफ नहीं थे या ना वाकिफ थे। तुम में से जो लोग वफात पा जाए पीछे बीवियां छोड़ रहे हों उनको चाहिए कि अपनी बीवियों के हक में ये वसीयत कर जाएं कि 1 साल तक उनको नान नुफका दिया जाएगा और वो घर से ना निकाली जाएंगी, फिर अगर वो खुद निकल जाएं तो अपनी जात के मामले में मारूफ तरीके से वो जो कुछ करें उसकी कोई जिम्मेदारी तुम पर नहीं। अल्लाह सब पर गालिब इक्तदार रखने वाला हकीम दाना है। इस तरह जिन औरतों को तलाक दी गई उन्हें भी मुनासिब तौर पर कुछ ना कुछ देकर रुख्सत किया जाए, यह हक है मुत्तकी लोगों पे। ये हुक्म बाद में नहीं रहा था, यानी 1 साल तक उनको देना ना, क्योंकि जब उनका विरासत में हिस्सा हो गया था तो फिर ये चीज खत्म हो गई थी। इस तरह अल्लाह अपने अहकाम तुम्हें साफ साफ बताता है, उम्मीद है कि तुम समझबूझ से काम करोगे। तुमने उन लोगों के हाल पर भी कुछ गौर किया जो मौत के डर से अपने घर बार छोड़कर निकले थे और हजारों की तादाद में थे, अल्लाह ने उनसे फरमाया मर जाओ और फिर उसने उनको दोबारा जिंदगी बख्शी। ये इशारा बनी इसराइल के वाक़े खुरूज की तरफ है और सूरह माईदा के चौथे रुकू में अल्लाह ताला इसकी तफसील बयान करते हैं, फिर हम वहां इसको इंशाअल्लाह ताला देखेंगे। हकीकत यह कि अल्लाह इंसान पर बड़ा फजल फरमाने वाला है मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। मुसलमानों अल्लाह की राह में जंग करो और खूब जान रखो कि अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। तुम में से कौन है जो अल्लाह को कर्जे हसन दे ताकि अल्लाह उसे कई गुना बड़ा चढ़ाकर वापस करे। घटाना भी अल्लाह के इख्तियार में है और बढ़ाना भी, और उसी की तरफ तुम्हें पलट कर जाना है। फिर तुम उस मामले पर भी तुमने गौर किया कि मूसा के बाद सरदारान बनी इसराइल को पेश आया था, उन्होंने अपने नबी से कहा हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दो ताकि हम अल्लाह की राह में जंग करें। नबी ने पूछा कहीं ऐसा तो ना होगा कि तुमको लड़ाई का हुक्म दिया जाए और फिर तुम ना लड़ो। वो कहने लगे भला ये कैसे हो सकता है कि हम राह खुदा में ना लड़ें जबकि हमें अपने घरों से निकाल दिया गया और हमारे बाल बच्चे हमसे जुदा कर दिए गए। फिर जब उनको हुक्म जंग का हुक्म दिया तो एक कलील तादाद के सिवा सब पीठ मोड़ गए। अल्लाह उनमें से एक एक जालिम को जानता है। उनके नबी ने उनसे कहा कि अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर किया है। ये सुनकर बोले हम पर बादशाह बनने का वो कैसे हकदार हो गया, उसके मुकाबले में बादशाही के हम ज्यादा मुस्तहिक हैं। देखे साथियों बार बार हमें अल्लाह ताला बताते हैं कि बनी इसराइल की के लोगों का रवैया क्या था। हर चीज पे सवाल, हर चीज पे हुज्जतबाजी, हर चीज को क्वेश्चन करते थे। और सहाबा इकराम का क्या रवैया था कि अल्लाह ताला के रसूल जिस तरह कहते जाते थे मुनाफिकीन को आप हटा दें, कमजोर ईमान वाले मुसलमानों को हटा दें, तो लेकिन जो रासिकुल अकीदा जो मुसलमान थे वो किस तरह हर हुक्म पे लब्बैक कहते थे।
खुद ही अभी कह रहे थे हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर करे, अल्लाह ताला ने उनकी ही दुआ कबूल की और जंग के हुक्म का चाह रहे थे करना, तो अल्लाह ताला ने उनकी ख्वाहिश पूरी की। अब कह रहे हैं अब क्या हुज्जतबाजी है, ये कैसे बन गया, इसको क्यों बना दिया। उनके मुकाबले बादशाही के हम ज्यादा मुस्तहिक हैं, वो तो कोई मालदार शख्स ही नहीं है। नबी ने जवाब दिया, अल्लाह ने तुम्हारे मुकाबले में इसी को मुंतखब किया है, यानी ये मेरा इंतखाब नहीं है, तुम्हारा ये राइट नहीं है, ये अल्लाह ताला है जिसने उसको उनको मुंतखब किया है और अख्तियार अल्लाह ही को है। और अल्लाह ने फिर साथ बताया कि कुछ वजह क्या है कि अल्लाह ताला ने उनको दिमागी और जिस्मानी दोनों किस्म की अहलियतें फरावानी के साथ अता फरमाई हैं, और अल्लाह का इख्तियार है कि अपना मुल्क जिसे चाहे दे। अल्लाह बहुत वसत रखता है और सब कुछ इसके उसके इल्म में है। उसके साथ उसके नबी उनके नबी ने उनको यही बताया कि खुदा की तरफ से उसके बादशाह मुकर्रर होने की अलामत ये है कि उसके अहद में वो संदूक तुम्हें वापस मिल जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे लिए सकून कल्ब है, यानी वो ताबूत सकीना उनको मिल जाएगा जिसमें आले मूसा और आले हारून के छोड़े हुए तबरुकात हैं और जिसको इस वक्त फरिश्ते संभाले हुए हैं। अगर तुम मोमिन हो तो ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी निशानी है। फिर जब तालूत लश्कर लेकर चला तो उसने कहा, एक दरिया पर अल्लाह की तरफ से तुम्हारी आजमाइश होने वाली है, जो इसका पानी पिएगा वो मेरा साथी नहीं है, मेरा साथी सिर्फ वो है जिससे प्यास ना बुझाए, हाँ एक आंख चुल्लू तो कोई पी ले तो कोई हर्ज नहीं, मगर एक ग्रोहे कलील कलील के सिवा वो सबके सब उस दरिया से फैज सैराब हुए। यानी हजरत जो लूत थे वो चाहते थे कि यहाँ पे एक आजमाइश हो जाए और छांट दिए जाएं वो लोग जो आगे की सौबतें बर्दाश्त करेंगे, जो डट के खड़े रहेंगे, जो ऐन मैदान जंग में छोड़ के नहीं चले जाएंगे, जो आगे हुज्जतबाजी नहीं करेंगे। तो उन्होंने एक दरिया पे उनका इम्तिहान लेने के लिए, अल्लाह ताला की तरफ से जाहिर ये इम्तिहान होगा कि भाई यहाँ पे सिर्फ एक चुल्लू पानी पीना है, अपने आप को सैराब नहीं करना, जो ज्यादा पिएगा यानी जिसको प्यास लग रही है वो प्यास बुझाने ही उसने सबसे बड़ी बात समझ ली है, अपने नफ्स की तस्कीन ही सबसे बड़ी बात उसकी चीज उसके लिए हो गई है, तो फिर वो आगे ना जाए, वो फिर हमारे साथ ना जाए, हमारे साथ वो जाए जो कुर्बानी देना चाहता है, जो अपने नफ्स पे कंट्रोल कर सकता है। तो हुआ क्या, एक कलील ग्रोह के सिवा कोई बचा नहीं, बाकी सब ने खूब पानी पिया। फिर जब तालूत और उसके साथी मुसलमान दरिया पार करके आगे बढ़े तो उन्होंने तालूत से कह दिया, आज हमें जालूत और उसके लश्करों का मुकाबला करने की ताकत नहीं है। यानी ये वो लोग हैं कि आगे बढ़े भी हैं तो अब भी हुज्जतबाजी हो रही है, अब भी बात की हो रही है, अपनी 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 शराइत रख रहे हैं, अल्लाह के लिए निकले हैं, अल्लाह के दीन के लिए काम कर रहे हैं अपनी शर्तों पे। लेकिन जो लोग समझते थे कि उन्हें एक दिन अल्लाह से मिलना, उन्होंने कहा बारहा ऐसा हुआ है कि कलील ग्रोह अल्लाह के इज़्ज़त से एक बड़े ग्रोह पर गालिब आ गया है, अल्लाह सब्र करने वालों का साथी है। जब वो जालूत और उसके लश्करों के मुकाबले पर निकले तो उन्होंने दुआ की, ऐ हमारे रब हम पर सब्र का फैजान कर, रब्बना अफ़रिक अलैना सब्रन वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, ऐ हमारे रब हम पर सब्र का फैजान कर, हमारे कदम जमा दे और इस काफिर ग्रोह को पर हमें फतह नसीब कर। आखिरकार अल्लाह के इज़्ज़त से उन्होंने काफिरों को मार भगाया और दाऊद ने जालूत का कत्ल कर दिया और अल्लाह ने उसे सल्तनत और हिकमत से नवाजा और जिन जिन चीजों का चाहा उसको इल्म दिया। अगर इस तरह अल्लाह इंसानों के एक ग्रोह को दूसरे ग्रोह के जरिए ना हटाता रहता तो जमीन का निजाम बिगड़ जाता, मगर दुनिया के लोगों पर अल्लाह का बड़ा फजल है कि वो इस तरह दफे फिसाद का इंतजाम करता रहता है। ये अल्लाह की आयात हैं जो हम ठीक ठीक तुमको सुना रहे हैं, और ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम यकीनन उन लोगों में से हो जो रसूल बनाकर भेजे गए हैं। ये रसूल जो हमारी तरफ से इंसानों की हिदायत पर मामूर हुए, हमने इनको एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर मर्तबे अता किए, इनमें कोई ऐसा था जिससे खुदा खुद हम कलाम हुआ, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने उनसे डायरेक्ट बात की, किसी को उसने दूसरी हैसियतों से बुलंद दर्जे अता किए, आखिर में ईसा इब्ने मरियम को रोशन निशानियां अता की,
और रूह पाक से उसकी मदद की। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बेपनाह मौजज़ात से अल्लाह ताला ने नवाजा। वो मिट्टी का परिंदा बनाते थे, फूंकते थे, वो उड़ परिंदा बन के उड़ जाता था। कोड़ी को हाथ लगाते थे। ज़ाहिर उस वक्त ये एक बहुत बड़ी बीमारी थी, जैसे आज कैंसर हो या कोई भी ऐसी बीमारी हो जिसका इलाज अभी आम नहीं दरियाफ्त हुआ हो या मुकम्मल इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ हो, तो उस वक्त कोढ़ जो था वो ऐसा मर्ज था, वो हाथ लगाते थे ठीक हो जाता था। अंधे को हाथ लगाते थे ठीक हो जाता था। मुर्दा को जिंदा कर दिया करते थे। तो कितनी ऐसी चीजें थी, ऐसे मौजजात थे जो अल्लाह ताला ने उनको अता किया, रूह पाक से उनकी मदद की। अगर अल्लाह चाहता तो मुमकिन ना था कि इन रसूलों के बाद जो लोग रोशन निशानियां देख चुके थे वो आपस में लड़ते। यानी जिन्होंने ये मौजजात अपनी आंखों से देखे, कैसे मुमकिन था कि वो आपस में रखते। हजरत ईसा उनके दरमियान है और उनके उन्होंने मौजजात देखे और कुछ ईमान ला रहे हैं कुछ नहीं ला रहे और आपस में लड़ रहे हैं। हजरत मूसा उनके दरमियान है और उन्होंने देखा कि कैसे उन्होंने पानी को, दरिया को, समंदर को फाड़ा है, किस किस तरह वो आगे आएगा कि कौन कौन से अजाब नाजिल होते थे। मूसा अलैहिस्सलाम दुआ करते थे, रुक जाते थे। यद बैजा था, उनका असा था। हजरत मूसा को कैसी कैसी निशानियां बाजे अल्लाह ने देकर भेजा था, लेकिन नहीं मानते थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को किस तरह के मौजजात दिए गए, हवा उनके कंट्रोल में, जिन उनके कंट्रोल में, जानवरों की आवाजें वो सुन रहे हैं, लेकिन जिन्होंने नहीं मानना होता वो नहीं मानते। और अल्लाह की मशीयत ये ना थी कि वो लोगों को जबरन इख्तिलाफ से रोके, इस वजह से उन्होंने बाहम इख्तिलाफ किया, कोई ईमान लाया, किसी ने कुफर की राय इख्तियार की। हाँ, अल्लाह चाहता तो वो हरगिज ना लड़ते, मगर अल्लाह जो चाहता है करता है। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, जो कुछ माल मता हमने तुमको बख्शा है उसमें खर्च करो, कबल इसके कि वो दिन आए जिसमें ना खरीदो फरोख्त होगी, ना दोस्ती काम आएगी और ना सिफारिश चलेगी। और जालिम असल में वही हैं जो कुफर की रविश इख्तियार करते हैं। साथियों, आज ये आयतुल कुर्सी और आगे कुछ आयत पढ़ते हैं, लेकिन आयतुल कुर्सी मार्फत इलाही का बहुत बड़ा जरिया है। हम इसको इंशाल्लाह कल दोबारा से पढ़ेंगे और ज्यादा इस पे गौर फिक्र करेंगे। आप भी जरूर गौर फिक्र करके बैठिएगा, ताकि क्योंकि ये वो आयत आयतुल कुर्सी है जो एक तो सबसे तवील आयत है और इसमें बहुत सी अल्लाह ताला की जात के बारे में जानने का, हम अल्लाह ताला ही का तो दीन समझने की कोशिश करते हैं ना, तो अल्लाह को भी समझने की हम कोशिश करें। जितना कुछ हमारा फहम है, जितनी हमारी इस्तेतात है, इस तरह अल्लाह ताला के अस्मा को और अल्लाह ताला का इल्म हमें, अल्लाह ताला की मार्फत, अल्लाह ताला का फहम हमें, अव्वल तो कोई उसका हाता कर ही नहीं सकता, उसको समझ आ ही नहीं सकता, लेकिन जितनी हम कोशिश करें वो हम अल्लाह के अस्मा ही के जरिए, सिफात ही के जरिए कर सकते हैं। और अल्लाह इसमें अल्लाह ताला की काफी सिफात बयान की गई हैं। अल्लाह जावेद जिंदा और जावेद हस्ती है जो तमाम कायनात को संभाले हुए है, इसके सिवा कोई खुदा नहीं। वो ना सोता है ना उसे ऊंग आती है, जमीन और आसमान में जो कुछ है उसी का है। कौन है जो उसकी जनाब में उसकी इजाजत के बगैर सिफारिश कर सके। जो कुछ बंदों के सामने है उसे भी जानता है, जो कुछ उनसे ओझल है उससे भी वो वाकिफ है। उसकी मालूमात में से कोई चीज उनकी गिरफ्त इदराक में नहीं आ सकती, इल्ला ये कि किसी चीज का इल्म वो खुद ही उनको देना चाहे। उसकी हुकूमत आसमानों जमीन में छाई हुई है और इसकी निगेबानी उसके लिए कोई थका देने वाला काम नहीं है। बस वही एक बुजुर्गों बरतर जात है और अल्लाह के दीन के मामले में कोई जबरदस्ती नहीं, दाखिल होने में जबरदस्ती नहीं है। तभी तो हम इस हमारा अकीद मानना यही है कि कुरान तलवार से, इस्लाम तलवार से नहीं पहुंचा। जो इस्लाम के खिलाफ बातें करते हैं वो कहते हैं ये कैसा दीन है जो तलवार के जरिए फैला है, और हमारा मौकफ ये है कि कुरान तो उसने तो दिलों को मुसख्खर किया है, दिल मुसख्खर होते गए और उनमें ईमान आता गया और सर सरेंडर, इंसान सरेंडर करता गया, सर तस्लीम खम करता गया, उसमें कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। सही बात गलत बात से, ख्यालात से अलग करके छांट दी गई। अब जो कोई तागूत का इनकार करके अल्लाह पर ईमान ले आया उसने एक मजबूत सारा थाम लिया जो कभी टूटने वाला नहीं था। और साथियों, इसी दुआ पे के साथ दुआ का आगाज करते हैं कि हम सबको वो उर्वतुल वुस्का नसीब हो। वो है, वो तो मौजूद ही है, अल्लाह का मजबूत सहारा तो मौजूद ही है।
हमें उसको महसूस करना है, हमें उसे अपने दिल की आंख से देखना है और फिर अपने अपनी रूह से उसको पकड़ लेना है, जकड़ लेना है। और जब हम अल्लाह को पकड़ लेंगे, मजबूत सहारा थाम लेंगे, तो साथियों फिर हमें दुनिया की कोई तकलीफ तकलीफ नहीं लगेगी, कोई इम्तिहान इम्तिहान नहीं लगेगा, कोई आजमाइश आजमाइश नहीं लगेगी और कोई चीज हमें तकलीफ नहीं पहुंचाएगी इंशाअल्लाह ताला। मैं ختم قرآن کی دعا پڑھ لیتی ہوں۔ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیمی واجعل وجهه لی اماما ونورا وهدا ورحمة، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوته آناء اللیل وآناء النهار واجعله لی حجتا حجتیں یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر۔ السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ۔ انشاءاللہ تعالی بشرط زندگی کل ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔